I am Shivam Kumar. I secured All India Rank 1 this year. I will just introduce myself. My place of birth is Kumri. I live there, Kumri village, Kadwa block, Katihar district, Bihar. And I did my primary education from my village. Then I moved to Patna. For 4 years I read in ST Severance High School. Then I did my matriculation from 6th to 10th from Vidyavihar Residential School, Purnia, Bihar. Then I did my 12th from Chinna Vidyalaya, Bokaro. After that I was selected in IIT JE, and I went to pursue my civil engineering from IIT Bombay from 2014 to 2018. And my father is a bank manager in Uttar Bihar Grameen Bank, and we have a joint family, and my father and my uncle both of them live together, and my uncle is an acupressure doctor in Purnia, Bihar. So that was my brief background. And people ask me when you have that, you got that motivation to pursue a career in civil services. So it was there in childhood because of lot of experiences that I had in my childhood. But it was never a concrete idea that I will build a career in civil services. It developed systematically, and when I was in class 9-10, that time for me it seemed that if I go to any IIT college, then it would be good for me and I will get a lot of scope to explore myself. That's why I prepared for JE, and I gave 100%. I scored well in 12th, I scored 96%, and the same year I got selected in JE. In college I explored different areas. I did internship in company, in civil engineering company, and after that internship I was pretty sure ki I won't do any job in corporate because I did not like the work. Then I tried my luck in research. I pursued research. I was selected in a program by Purdue University, United States. It is one of the good institutes known for research and for graduation and postdoc and doctorate also. So I was selected for that. For 2 years I did research there, and there actually I realized that I will give my 100% to civil services, because I observed the level of development that United States had, and India is going through. So I found an opportunity where I have that platform where I am able to work for the people. Plus, since I was involved in different activities in my hostel in IIT Bombay, I was at leadership roles. That also helped me to explore myself and know myself, that whenever I am working for others, I am getting a lot of satisfaction. So because of all this background, because of all that experiences, I was motivated, and I decided. I spoke with a lot of seniors who are in the service, who were preparing. And then I decided. So it was never a single decision. It built up across years. And so I would like to mention this to all of you, that whenever you are starting your preparation, have a very clear mindset why you are preparing, because that will help you. People ask you how that can help. Whenever, because this examination is such that you will go through different phases of emotions, and it is very difficult to concentrate on your subject. Believe me, I was not able to concentrate. And it looks very easy when you hear from the topper's mouth, but I think everyone who has gone through this journey will actually realize that more than the knowledge test, it is also your mental test, your mental fortitude. So for that, it is very important that you have that clear mindset why you want to prepare for civil services, why you want to become IAS. So whenever you are in doubt, then remember those incidences, recall those incidences. And I used to do it a lot. I used to do a lot of self-analysis. Whenever I used to be in doubt, I used to recall, in my village, because of many experiences,
I used to recall the faces of people who I thought if I become IS, I would help them. So that kind of thing actually motivated me, and it will also, you know, keep your mental health good. So I just wanted to share that, and you know why I came here. So, in 2019. So I will just go through my journey first, just to give an, a brief idea. Second Jan 2018, I landed here. 2014 to 2018, I did my graduation. It was supposed to end in April, but in IIT Bombay, there is a policy which came in 2017 that if I am able to cover all my credits, all the required courses beforehand, I can leave the institutions. So I left IIT Bombay after 7th sem. It completed in December. I left it, and I did not sit for placement. The reason is twofold. I have seen people having that clarity that they will go for civil services, but they deviate. They sit for placement. They get good offer, and then they postpone their things. So I want to say the second point. Whenever you get the clarity, then do not look for any other examination, do not look for any other thing. You have to give minimum two to three good attempts, because there is a little bit of luck involved also. Whatever you have read, if the UPSC is not asking question from there, or ask question from some other place, or maybe you are not feeling well on prelims day or on one GS day, and one of your paper went down, and because of the competition you are out of the list. So that may happen. So I would suggest minimum you should give two good attempts. So I started my preparation with that mindset. I never thought that, initially I thought that I can clear in one attempt, and then I got the realization as soon as I started my preparation that this is not a very easy thing. So after seventh semester, actually, after seventh semester, I came here, and I was very clear that I will prepare for civil services. And when I came here, then my target was 2019, but I knew myself very well that if I target very long, then I won't be able to study for 1.5 years. So I know myself, and I'm not very good in reading books. And if somebody is teaching me, then I'm able to get whatever they are teaching. So for that I joined, for GS I joined Vision IIS classroom program. They teach the basic books. If you are able to cover the basic books by yourself, then there is no need of doing coaching. I did a classroom program, and out of 9 months I did only 6 months of coaching, whatever I felt relevant, only those videos I watched sitting at my room, because they provide online lectures as well. So my target was 2019, but I convinced my brain that I will give my 2018 attempt very seriously. So for 5 months I read for prelims, and from February 2018 I started my GS answer writing. One question I used to write. I watched a lot of toppers talk, and every topper used to say that in GS it is important to write answers. So till then I did not decide my optional. I just filled civil engineering, but just after prelims I got around 80 marks. I was happy. After the prelims I changed my mindset that 80 marks is there, cutoff will be around 98. So there is 6 questions difference. So in 1 year I will cover this 6 questions. That was my target, and I was happy. Then the second thought came that I should give a good thought to my optional, because it was decided in hurry. So there were many things I considered. I gave around 45 days to decide optional. Many people feel ki why so much number of days. I wrote civil engineering, merit, demerit. Likewise, I prepared the list. I don't have the list right now, but I did it this way. What is my strength? What is the merit? I found that I am not very good in calculation. I did a lot of blunders,
But in college, they used to give partial marking, and I used to get decent score there. My CGPA was around 8.5. So, but in real examination, they won't give you that much marks. They will cut you out of 15. They will cut you 12 marks if you do blunders, 12 or 10 marks. So I thought that this is not my strength. My strength was always theoretical. I used to get 10 plus grade in lab work in college. So, and I analyzed my strength. The reason I am saying is, if you have selected anthropology in Hari, then you should give a second thought. If you selected any optional, then you should give a second thought why you have selected those, whether it is based on your strength or weakness or not. So the reason why I selected anthropology was, many reasons are there. Ashima Mittal, that year she got ranked 12, and that time I know there is an option called anthropology. Before that I was not aware. Then I read few books, I read few articles. I found that the syllabus is static, mostly static, and it is, the syllabus is not that much, it is limited. That time I thought, but believe me, to score good marks, it doesn't matter, you have to put a lot of effort. Then it is theoretical. Theoretical, I'm getting interest because of tribal affairs. I was, whatever people say in IIT, people are not aware about anything outside happening their campus. वो एकदम ऐसा होता है कि वो कुएं के मेंढक की तरह होते हैं. वो बाहर क्या चल रहा है, दुनिया में क्या चल रहा है, बहुत कम लोगों को IIT में पता होता है. तो I was interested with the social science. The reason why इसका एक और reason है कि in IIT I used to take some extra courses. I took one extra course on sociology, and I found it very interesting. So it was based on strength, and there is other thing is called your strength, interest plus strength. Whether you are good in that or not, whether you will be able to write those answers or not. Before selecting anthropology, I referred few of the answers that Sachin Gupta sir has shared on Insight, one of his article, and then I found that I can write those. I can write those examples, because in February I started my GS preparation, GS answer writing. So I can gauge my strength and weakness, and I found that there is bio section as well. You should not be worried about this section though. There is diagrams are there, and likewise like GS I can write the answer in paper 2, little bit. So these were my strength, and bio, I was good in bio as well in class 10. And sir used to teach extra than whatever the CBSE required in my school days. So these were my strength areas, and then I and it was doing well also. UPSC was giving good marks, people were selected, so that was also a reason. So I went through the these were the reason why I took anthropology. Before that I selected four optional: geography, PSIR, sociology, and anthropology. So because of all these reasons, I rejected one or other, and then I finally chose anthropology. I read few books, few articles, I watched a lot of videos, and within that, I think that time only I watched a video on Jane Goodall, and in 2020 they have asked question. So based on that knowledge, chimpanzee and everything, I used in 2020. So you never know, whatever you are reading, whatever you are referring or listening, that might be helpful in your UPSC journey. Then from where I did the coaching? I did coaching from Vaid ICS, Vaid sir. His policy is clear, he will teach you 25-30% only, and he will just tell you the sources, you have to study your own. That is clear, that I have told in his video as well. I am very transparent in whatever I am saying, so that people are not misguided. His policy is that. So I joined there, and he told me few sources, and that I used to refer, and his focus was on answer writing. He used to give few questions that I tried to write,
But from 2018 to June 2018 to December 2018, I was not able to read that much because of many reasons. In November, I went home. October, I went home. November, I was not able to study. December, you know, because of many reasons, I had to change my room in Old Ranjangar. So, uske wajah se main padh nahi paya tha. Phir January 2019, all of a sudden, it struck कि अगर अब नहीं पढ़ूंगा तो फिर यहाँ का जो जून में जो एग्ज़ाम है वो क्लियर नहीं होगा. सो इन जनवरी आई टुक अ बोल्ड डिसीजन कि इफ़ आई रीड एवरीथिंग फॉर प्रीलिम्स आई वोंट बी एबल टू क्लियर मेंस. सो यहाँ पे मैं सोचा कि थोड़ा मेंस का पढ़ते हैं. मेंस का मैंने प्लान किया था सेप्टेम्बर अक्टूबर में, बट आई वॉज नॉट एबल टू स्टडी. सो यहाँ पे एक यू नो एक 50-50% का डिसीजन लिया. सो दैट इज़ द थर्ड पॉइंट आई वॉन्ट टू से कि यू हैव टू टेक समटाइम्स यू हैव टू टेक अ टफ कॉल. और उस समय फॉर सम पीपल इट मे वर्क एंड सम पीपल इट मे नॉट. सो यहाँ पर मैं टफ कॉल लिया कि मैं फॉर टू मंथ्स आई विल रीड अबाउट मीन्स एंड फ्रॉम 22nd February अराउंड मैं जो है वो प्रिपरेशन स्टार्ट किया था प्रिलिम्स का. सो यहाँ पर क्या किया कि आई रोट 3 GS papers एंड 3 tests फॉर यू नो ये एंथ्रो. सो दैट टाइम इन जनवरी आई ज्वाइंड L2A कोचिंग. आई केम हियर, आई स्पोक विद वाला सर एंड ही वॉज वेरी रिलक्टेंट कि मैं वैस सर के स्टूडेंट को देता हूँ एंड आफ्टर सेलेक्शन दे वॉन्ट कम टू माई इंस्टीट्यूट. सो दैट टाइम आई टोल्ड कि सर इफ आई गेट सेलेक्टेड आई विल डेफिनेटली कम हियर एंड आई विल इंटरेक्ट विद एस्पिरेंट्स. सो यहाँ पे आई अप्लाइड फॉर 10 tests. आई गेव ओनली 3-4 tests. यू नो दिस हेल्प मी अलॉट. बिफोर प्रिलिम्स वट एवर आई रोड टेस्ट दैट हेल्प मी अलॉट. इफ यू सी आई विल शो यू दैट आई रोड फर्स्ट टेस्ट इन 4 hours 30 minutes. Second test I wrote in 4 hours. Third test I wrote in 3 hours 50-20 minutes. So it boosted my confidence that yes, I can write. And I chose only those topics where it was very easy. Topic in the initial part 1.1 to 1.3, then theory part, one theory I wrote. So easy topics I selected initially just to give myself that confidence that you can do. Even for this mains, you can select the easy topics first because the questions will come from every topic. So you, if you are not very thorough with the topics, then you can select the easy parts. For example, paper 2 may have many topics which are not that tough and you can cover those topics in less amount of time. So what I used to do, in 7 days I used to study only that part, 6 days, and on 7th day I used to appear for test. So I appeared 3 tests in February. And once I got the confidence, then I started my prelims preparation. And you know, I was able to prepare only 30% before prelims. So any of you who are writing mains this time, who are expecting to write mains this year? Okay. So even if you are not able to cover syllabus that much, it doesn't matter, I tell you, from 2019 you know, experience. I was able to cover only 30% because L2A I like, because I like the test series, because sir has divided entire syllabus into 10 parts. And you know, if you cover those 10 tests, then your entire syllabus will be covered. So mostly covered. So I gave 3 tests and I was able to cover the 30% well, where I was having confidence. Then 70% I covered after prelims. And you know, the way I did it, I used to read only anthro in the prelims mains break, and I used to give test only for GS. So that followed what I used to do for 15 days. I will discuss in detail how I planned my journey, and based on that you can do it. 70% I did, and I left entire archaeology. And in 2019, if you see the paper there, if you would be able to attempt a paper without attempting archaeology. I was fortunate enough because UPSC asked person like that, and then I got 298th rank in 2019, and in anthropology I got 132 and 131, paper 1 and paper 2. It was a decent score, and compared to my, you know, the time that I had given, I was very happy with that. After you know, this year's result, 2019 result, in break I was not able to study during COVID, but I must say you that whenever you get time, you know, you should not be distracted. You should study well. If you have given mains, then you should study for interview, or you should, you know, prepare well for your optional or GS, anything. If you have given interview, then you should not waste time. You should prepare.
For 4 months I was not able to study. 2 months I stayed here. I was involved in cooking. I was cooking and I was enjoying. I was just lying and watching movies. And for 2 months I stayed at home and I did not study anything at home, because from my childhood I did not study at all at my home. I cannot study. Then after result my father told me that beta bahut hogi, aap ghar pe tumhari padhai nahi hogi. If you have decided that you are going to give attempt, then yahan se jao. Even though I shifted my prelims center from Delhi to Patna, socha tha ki pura samaan leke main ghar gaya tha ki ab main ghar pe hi padhai karunga, aisa ho nahi paya. So whenever you feel in your preparation that something is distracting you because of something you are not able to study, then take informed decision. Ekdam scientifically aap analyze kare aur informed decision le. 5th 6th ko mera result aaya tha, 4th 5th August ko, and because of covid ghar pe kafi log covid mein phanse hue the us time 2019. On 16th night I came back to Delhi. फिर 40 डेज में मैंने prelims की तैयारी की. आई वॉज एबल टू क्लियर फॉर्चुनेटली prelims एंड देन आई प्रिपेयर फॉर मेन्स. आई विल टेल यू कि हाउ आई डिवोटेड माई टाइम इन 2019 एंड 2020. बिफोर दैट आई विल शेयर माई मार्क्सिट. Here I got 428, here 424, one essay is also there. Anthro 263, that is 132 and 131. Here I got 170 and 150 and 320. 146, 176. I forgot the total. Here I think 1054 is there and 969 I think. So this was my score, and biggest jump was from here to here and here to here. After selection, the expectation of board, interview board also goes high. So I was very happy with this marks. So what you see that GS marks was already, I was having a decent score in GS, around 560 marks, GS plus SA. So in that I analyzed that I have to give a lot of time for anthro and interview. I have to work in those areas. So my 2019 attempt was like that. I discussed 2019. I used to study, I always focus on doing anthropology in iteration, and many people won't suggest you, but I did it. I will explain this in detail little bit. So it becomes difficult to write very good answer in first go. You will be tempted to write बेस्ट आंसर्स की पहले एकदम अच्छे से तैयारी कर लेते हैं, फिर लिखेंगे, फिर प्रिपेयर करेंगे. दैट आई इनिशियली फाउंड दैट दिस इज़ नॉट माई कप ऑफ टी. आई कैन नॉट राइट अ वेरी गुड आंसर, आई कैन नॉट राइट अ मॉडल आंसर इन फर्स्ट गो. सो व्हाट आई डिड, आई केम टू बाला सर ऑन 2nd January. इट वॉज आई थिंक पेपर वॉज देयर 2nd or 3rd June. सो दैट डे इन इवनिंग वनली आई केम टू बाला सर. ही सजेस्ट मी अ वेरी गुड थिंग दैट for next 20 days people won't study for after just prelims. So I think 2nd or 3rd June was the exam. So he told me that for 20 days people won't study, and if you are able to study like anything in these 20 days you would be above the race. So till I am talking about 2019, till 24th June I studied anthropology. I covered everything in 20 days. How? I focused on basic understanding, that I have a basic understanding. And in 2017 the marks used to, the topper used to score 2018. Topper used to score 300, decent marks, 300 plus. So my targets were this. In first iteration, this is my first iteration. In first iteration,
आई फोकस्ड ऑन गेटिंग 230 टू 250 कि एक बेसिक हो जाए, कि एक बेसिक मार्क्स मिल जाए, उसके बाद मैं वैल्यू एडिशन करूँगा, फिर आंसर्स को इम्प्रूव करूँगा. सो इन 20 डेज आई ट्राई टू डू दैट एंड आई लेफ्ट द आर्कियोलॉजी पार्ट, क्योंकि वो बहुत टफ लगा मुझे. मुझे लगा नहीं कि मैं इसे कैसे कवर करूँगा. यू हैव टू यू नो रोट लर्न इन मैनी थिंग्स इन आर्कियोलॉजी. सो आई लेफ्ट दैट एंड माई फोकस वॉज दिस. एंड टिल दिस टाइम आई डू नॉट गिव एनी जी एस टेस्ट, बट आई वॉज राइटिंग डेली आंसर राइटिंग डेली जी एस पेपर. आई वॉज रीडिंग न्यूज पेपर एंड आई वॉज राइटिंग 5 क्वेश्चंस. सो माई जी एस प्रिपरेशन वॉज गोइंग स्लोली. एंड आफ्टर दिस आई स्टार्टेड माई जी एस आंसर राइटिंग एज वेल, 3 आवर्स टेस्ट. एंड आई ज्वाइंड विजन आई एस मेन्स टेस्ट सीरीज. आफ्टर इन सेकेंड इटरेशन देन आई फोकस्ड ऑन यू नो रिमेंबरिंग थिंग्स, रिमेंबरिंग थिंकर्स नेम, केस स्टडीज. देखो ऐसा होता है ना कि आई वॉन्ट टू बी वेरी ट्रांसपेरेंट, ये सब याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है शुरुआत के फेज में. सो मैं एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, कोई भी क्वेश्चन आएगा मैं जो है कोशिश करूँगा, विलेज स्टडीज पे क्वेश्चन आए तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग खुद की होती है. मैं सोचूँ कि एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग करूँगा, फिर सेकेंड इटरेशन में जो भी थिंकर्स मुझे याद नहीं हो पा रहे हैं, जो केस स्टडीज एग्जाम्पल्स हैं, ये सब तब मैं बुक्स हो गए. तो ये सब चीज़ मैं पहले इटरेशन में याद नहीं किया, सेकेंड इटरेशन में मैंने याद करना स्टार्ट किया, है ना. एंड आई अपीयर्ड फॉर 4 टेस्ट हियर. यहाँ पे L2A में 4 टेस्ट दिया. द एम वॉज यू नो यू शुड बी वेरी क्लियर कि आप मॉक टेस्ट क्यों दे रहे हैं, है ना. आप मॉक टेस्ट से फ़ायदा कब होगा आपको, टाइम मैनेजमेंट का पता चलेगा कि हाउ टू मैनेज टाइम, है ना. इफ़ यू आर नॉट एबल टू अफोर्ड टेस्ट सीरीज देन यू कैन राइट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एट योर होम. और कौन सा क्वेश्चन लिखना है, तो ये बहुत आसान है. अगर आप 2020 में पेपर दे रहे हैं तो आपको 2018 का पेपर लिखना चाहिए, 2016 का लिखना चाहिए, अल्टरनेट ईयर. क्वेश्चंस विल गेट रिपीटेड. अभी तक हो रहा था, 2020 में नहीं हुआ, जनरली ऐसा होता है. आप 2019 में लिख रहे हैं तो 2017, अब 2021 में लिख रहे हैं तो 2019, 2017 ऐसे वो क्वेश्चंस विल रिपीट. इफ़ यू सी, इफ़ यू एनालाइज द प्रीवियस क्वेश्चन यू कैन फाइंड दिस 2-4 ईयर्स का जो है क्वेश्चन है वो रिपीट होते हैं. सो ये टाइम मैनेजमेंट के लिए मैंने जो है वो मॉक टेस्ट लिखा. दूसरा किस लिए लिखा, सेलेक्शन. क्वेश्चन सेलेक्शन कैन प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, बिलीव मी, ये आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. एंड आई विल गो थ्रू द पेपर एंड हाउ आई सेलेक्टेड आई विल टेल यू. क्वेश्चन सिलेक्शन के लिए मैं ये किया. तीसरा कि अगर कोई फीडबैक वगैरह मिल जाए तो अच्छा है, लेकिन इससे ज़्यादा जो है वो सेल्फ एनालिसिस. देखिए आप एक लेवल पे पहुंच जाने के बाद ना आप सेल्फ एनालिसिस बहुत अच्छे से कर देते हैं. और यहाँ पे मुझे जो है थोड़ा जो है 10 मिनट भी सर से बात कर लेता था तो थोड़ा फीडबैक मिल गया, तो ये काफ़ी मेरे लिए हो जाता था कि मैं इस पर फिर अपने से वर्क कर लूँगा. तो ये सर ने भी बोला ऐसा. जब मैं पहला टेस्ट सीरीज लिखा तो सर बोले कि यू नो शुभम यू विल गेट सेलेक्टेड. मुझे विश्वास नहीं होगा सर आप ऐसे कैसे बोल सकते हैं, बिकॉज ही सॉ समथिंग इन माई आंसर्स, द वे आई यूज टू राइट आंसर्स. और यू नो ही ऑलवेज यूज टू से मी, ही ऑलवेज यूज टू मोटिवेट मी. बट मुझे थोड़ा सेल्फ डाउट जो है अपने पे होता था, क्योंकि आई डिड नॉट हैव माई ओन नोट्स. मैं अपने नोट्स कभी नहीं बनाया, उतने ज़्यादा नहीं बनाया, और ना ही बहुत ज़्यादा ऐसे सिस्टमेटिक पढ़ा, एक प्लान के साथ पढ़ा, लेकिन मैं खुद के नोट्स नहीं बनाया. मेरा फोकस हमेशा टेस्ट सीरीज रहा, और ये देखा कि मैं नॉलेज को है याद कर पाऊँ. बहुत लोग क्या करते हैं, ऐसे किताब एक जगह इकट्ठा कर लेते हैं, वैसे मत करिए. आप फोकस ऑन लर्निंग थिंग्स, आप पहले बेसिक नॉलेज गेन करें, फिर एक सेकेंड इटरेशन ये करें, फिर थर्ड इटरेशन जो आता है वो आपका एकदम वो जो 5 दिन का गैप होता है उसमें कैसे पढ़ना है. इसमें क्या हुआ था, मुझे थोड़ा फीवर हो गया था, 2 दिन तक मैं पढ़ नहीं पाया था, और फिर तीसरे दिन जो है मैं आर्कियोलॉजी पढ़ लिया, जो कि पूरे गैप में कभी नहीं पढ़ा, उस दिन पढ़ा, तो वो पूरा का पूरा वेस्ट ऑफ टाइम हो गया. फिर लास्ट के 2 दिन में मैं रिवाइज़ किया था. सो इसमें दो बहुत ऐसे ना डीमोटिवेशन हुआ था कि क्यों फीवर हो गया, अभी क्या हुआ. लेकिन ध्यान रखिए कि जो भी आपके पास है, डू नॉट ब्लेम एनीथिंग टू अदर पीपल या कुछ भी, गॉड वॉड किसी को नहीं. आपके पास जो टाइम है आई थिंक दैट इज़ सफिशियंट, जिसमें आप कुछ ना कुछ अच्छा कर सकते हैं. फिर ये सोच के मैं 2 दिन बहुत अच्छे से पढ़ा, थोड़ा यू नो याद अच्छे से किया, रिवाइज अच्छे से किया. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप रिवाइज बहुत अच्छे से करो. बहुत लोग बोलते हैं चिल मारो ऐसे मेन से पहले, नो मेरे लिए वैसा नहीं था. मैं बहुत ज़्यादा रिवाइज करता था, और जब यू नो
प्रीलिम्स से पहले भी मैं बहुत रिवाइज करता था, हर चीज़ में रिवाइज बहुत ज़्यादा करता, मेरे शॉर्ट नोट्स रहते थे मैं उससे रिवाइज करता था, बट प्रीलिम्स में ये करता था कि जस्ट अगर कल एग्ज़ाम है तो शाम से मैं पेस ऑफ रिवीजन को स्लो कर देता था, मैं धीरे धीरे रिवाइज करूँगा, बस इंपॉर्टेंट चीज़ रिवाइज करूँगा, तो धीरे धीरे रिवाइज करने से क्या होता है कि आपका हार्ट बीट ज़्यादा फास्ट नहीं होगा, और आई वुड सजेस्ट कि प्लीज़ रिवाइज योर शॉर्ट नोट्स, सो आई यूज़ टू मेक शॉर्ट नोट्स इवन फॉर ऑप्शनल, ऑप्शनल के लिए भी थोड़ी मेरे शॉर्ट नोट्स थे। इसके बाद यू नो इन पेपर व्हाट हैपेंड इन 2019, मेरा टाइम मैनेजमेंट बहुत ख़राब हो गया, इन लास्ट 20 मिनट्स इन पेपर वन आई अटेम्प्टेड 70 मार्क्स एंड इन पेपर टू इन लास्ट 20 मिनट्स आई अटेम्प्टेड 50 मार्क्स, इसमें क्वेश्चन नंबर 5 इंटायरली प्लस एक 20 मार्कर था, इसमें भी क्वेश्चन नंबर 5 था, सो ये ऐसा हुआ। इन 2020 मेरा टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा हुआ था और लास्ट के 30 मिनट्स में जो है मैं क्वेश्चन नंबर 5 अटेम्प्ट किया दोनों पेपर में, सो आई थिंक 30 मिनट्स लास्ट के जो है वो फेयर इनफ, वो अच्छा है, मतलब इफ़ यू कैलकुलेट तो 35 मिनट्स होने चाहिए, ये क्वेश्चन नंबर 5 जो है मैं 30 मिनट्स में लास्ट में किया। सो बिगेस्ट डिफरेंस जो हुआ उसका रीज़न है कि मेरा कंटेंट बढ़ा, उससे भी ऊपर मैं डालूँगा ये दूसरा, ये पहला कि टाइम मैनेजमेंट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, यू नो ऑप्शन में होता क्या है कि बहुतों को बहुत नॉलेज होता है लेकिन वो मैटर नहीं करता, टाइम मैनेजमेंट सबसे ज़्यादा मैटर करता है आपके यू नो मेंस का इंटायर प्रिपरेशन में, इवन जीएस में भी, यू नो व्हाई माय मार्क्स डिड नॉट इंक्रीज फ्रॉम 228, इस बार थोड़ा 20 मार्क्स का कंप्रेशन है, यू नो कट ऑफ जो था इस बार 751 गया था लास्ट ईयर 2019, दिस ईयर द कट ऑफ फॉर यू नो मेंस इज 731 एंड ऑप्शनल का मार्क्स ऑलमोस्ट सेम है, मार्किंग सेम है, बट 20 मार्क्स का कंप्रेशन जो है वो जीएस में देखा गया, सो इसमें 424 आया, और भी आ सकते थे बट टाइम मैनेजमेंट मेरा जो है वो उतना अच्छा नहीं था जीएस में दिस टाइम, और इसी वजह से जब यू नो आई विल टेल यू द कैसे मैं प्रिपेयर किया, शुरुआत के एक मंथ में जीएस प्रिपेयर किया, दूसरे मंथ पूरा मैं एंथ्रो दिया 30 डेज इन 2020। अगर आप पहली बार मेंस लिख रहे हैं देन यू शुड फोकस ऑन एंथ्रो फर्स्ट, ऑप्शनल फर्स्ट, मेरा ऐसा मानना है इन 2019, क्योंकि मैं पहले जो है एंथ्रो कंप्लीट किया, अगर आप दूसरी बार लिख रहे हैं तो आप पहले थोड़ा जीएस कर सकते हैं, एंथ्रो कर सकते हैं, फिर एंड में जीएस किया। सो इसमें क्या हो गया, जब टाइम मैनेजमेंट मेरा जीएस में ख़राब हो गया था, ऑलमोस्ट यू नो 18 क्वेश्चंस में अच्छे से अटेम्प्ट करता था और 2 क्वेश्चंस बहुत फास्ट एक एक पेज में लिखा था, सो बिलीव दैट कि उसके बाद भी आपको अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इट इज़ इम्पॉर्टेंट, क्यों इम्पॉर्टेंट है, मुझे कॉन्फिडेंस इसलिए आया कि मेरा ठीक ठाक पेपर, क्योंकि एक बार आपका टाइम मैनेजमेंट मानिए एक पेपर में ख़राब हो गया, पेपर वन में मेरा टाइम मैनेजमेंट अच्छा था, तो आप डीमोटिवेटेड हो जाते हैं कि यार अब तो एग्ज़ाम गया, यू शुड नॉट बिलीव दैट, क्योंकि रैंक 21 थे राहुल जैन सर मेरे कॉलेज के, तो उनका फिर मुझे पता चला था कि व्हेन द ईयर ही गॉट रैंक 21, अर्लियर ही गॉट इनटू 500, द ईयर ही गॉट 400 समथिंग रैंक था इनिशियली आई थिंक, बट द ईयर ही गॉट रैंक 21 देयर ही वाज इल एंड ही वाज एबल टू राइट ओनली 18 क्वेश्चंस, उसके बाद भी उसके उनके जीएस में अच्छे मार्क्स थे, सो क्वालिटी ऑफ आंसर्स इन जीएस आल्सो मैटर्स, बट जनरली मैं कोशिश करता हूँ मैं पेजेस को भी फिल कर दूँ, और मैं 15 मार्कर्स को पहले अटेम्प्ट करता था 2 घंटे में, और 1 घंटे में जो है वो 10 मार्कर्स जो है वो करता था जीएस में। इन एंथ्रो बिकॉज यहाँ टाइम मैनेजमेंट अच्छा नहीं हुआ था, तो वो जो 5 दिन का गैप मिलता है ना, आई वुड सजेस्ट 5 दिन का जो गैप होता है, क्योंकि आप लास्ट के 20 दिन में बस जीएस पढ़ते हो एग्ज़ाम से पहले, सो 5 डेज के गैप में फ्रॉम 11th टू 15th का गैप था, सो मैं क्या किया 12th को जो है 12th या 13th को एग्जैक्टली आई डू नॉट रिमेंबर, मैं आई रोट टेस्ट। अब टेस्ट किसका लिखा, तो इन 2020 आई डिड नॉट ज्वाइन एनी टेस्ट सीरीज, इन 2020 आई जस्ट गेव ओनली दिस टेस्ट, वो एंड पूरे कहीं पे भी प्रिपरेशन में नहीं दिया था टेस्ट, ये मैं 2018 का पेपर को मैं लिख दिया, और इसका इससे बहुत फ़ायदा हुआ, मतलब अल्टीमेटली द मार्क्स विच आई गॉट इट इज़ मेनली बिकॉज ऑफ दिस डिसीजन टू राइट टेस्ट, क्योंकि इससे मेरा स्पीड बढ़ा, और दूसरा चीज़ हुआ कि दिस 5 डेज गैप में इफ़ यू आर थॉरो विद द एवरीथिंग देन यू शुड रिवाइज थ्राइस, 3 टाइम्स रिवीजन होना चाहिए। तो जनरली क्या होता है कि शुरुआत के 1-2 दिन आप ज़्यादा अच्छे से नहीं पढ़ते हो जब 5 दिन का जो गैप होता है, लेकिन मुझे पता था कि मुझे 12th को टेस्ट देना है, तो मैं पहला रिवीजन मेरा फर्स्ट रिवीजन जो है वो बहुत फास्ट हुआ,
बहुत जल्दी मैं किया और शायद 12th को या 13th को मैं टेस्ट दे दिया। इस एक बार टेस्ट देने के बाद फिर मैं एक बार दो दिन में और रिवाइज किया, सेकंड रिवीजन हुआ मेरा, और फिर थर्ड रिवीजन हुआ जस्ट यू नो एग्ज़ाम से एक दिन पहले, थर्ड रिवीजन एक वन डे। सो ये तीन बार रिवीजन जब आप कर लेंगे तो आपको एग्ज़ाम में रिकॉल करने में बहुत आसानी होगी। यू शुड रिवाइज। और ये भी मैं कहीं टॉपर्स टॉक में सुना था या कहीं पढ़ा था कि तीन बार लोग रिवीजन कर लेते हैं, तो उसमें क्या करना है आपको, जो चीज़ आपको अच्छे से नहीं आता है उसको आप एक्सक्लूड कर दें, जो ये पाँच दिन है वही चीज़ पढ़ें जो आप अच्छे से पहले पढ़ चुके हैं। और चूंकि ऑप्शनल में यू हैव दैट लीवे वेयर यू कैन सेलेक्ट क्वेश्चंस, है ना, तो वहाँ पे अगर कोई टॉपिक अगर छोड़ भी दिए तो आप उस टॉपिक को ये कर सकते हैं। बट मेरा अप्रोच रहा कि मैं थोड़ा जो है इस बार क्योंकि मेरे पास टाइम था तो मैं सारा टॉपिक को अच्छे से कवर कर लिया था। इवन लैंग्वेज पार्ट आई कवर्ड, जो यूनिट आपका 7 है लैंग्वेज, उससे मुझे हेल्प मिला बिकॉज आई वॉज एबल टू यू नो आउट ऑफ दैट 6 questions वी हैव टू सेलेक्ट 3। सो उसमें क्या हुआ कि लैंग्वेज वाला जो क्वेश्चन था उसके अलावा 2 क्वेश्चन अच्छे से आते थे, लेकिन लैंग्वेज वाला क्वेश्चन किसी को उतने अच्छे से नहीं आता था, बट आई वॉज अवेयर दैट्स व्हाई आई वॉज एबल टू अटेम्प्ट दैट क्वेश्चन। सो ये मेरा टोटल जो है ये टाइमलाइन में बताया मैं कैसे पढ़ा क्या पढ़ा जो है ये मैं बताता हूँ, सोर्सेस फिर मैं बताता हूँ। दिस यू शुड इम्प्लीमेंट इन दोज 5 days, यू शुड रिवाइज थ्राइस एंड इफ़ यू लाइक देन यू शुड यू नो राइट टेस्ट, एक टेस्ट आप लिख दें उससे आपका फ्लो आ जाएगा। मेरा माइंड ऐसे वर्क करता है कि अगर मुझे टेस्ट देना होता है तो मैं अच्छे से रिवाइज करता हूँ, तो ये भी एक रीज़न था। फिर एनी क्वेश्चन टिल नाउ? हाँ ओके आई विल कम ऑन दिस। सो मैं जो बोला कि मैं एक महीने एंथ्रोपोलॉजी को दिया बीच में, तो उसमें मैं एक चीज़ सबसे ज़्यादा क्या कर रहा था, मैं अपने नोट्स को कंपाइल कर रहा था। उसको कैसे कंपाइल किया पहले मैं सोर्सेस बता देता हूँ, सोर्सेस मैं कहाँ दिया। इन 2019 आई रेड फ्रॉम सचिन सर नोट्स, सचिन सर का एक नोट्स था पेपर 1 के लिए बहुत अच्छा था तो मैं वो पढ़ा। एंड फिर वर्नीत सर के नोट्स आ गए थे मार्केट में तो वर्नीत सर के नोट्स पढ़े, और एक सिंप्लीफाइड एंथ्रोपोलॉजी है वो पढ़ा भास्मय सर का। तो ये 3 ही मैं पढ़ा, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ा। इससे पहले इन सर्च ऑफ आर्सेल्स वैद सर का है वो पढ़ा, बट एग्ज़ाम से पहले ये उतना ना इसको रिवीजन नहीं किया था। इन सर्च ऑफ आर्सेल्स सोशो कल्चरल के लिए, ऐसे भी सोशो कल्चरल जो है उसके क्वेश्चंस को मैं कम अटेम्प्ट करने की कोशिश करता था क्योंकि वहाँ पे मार्क्स थोड़े कम आते हैं ऐसा मानते हैं लोग। ये 3 मेरे सोर्स रहे। फिर जब वर्नी सर के नोट्स पे आए तो मैं ऐसा करता था कि ऐसा नहीं कि मैं दोनों के नोट्स फॉलो करूँगा, इसमें जो इंपॉर्टेंट था उसी के पेजेस मैं पूरा पेज फाड़ देता था अच्छे से सारे के। वर्नी सर के नोट्स तो ऑनलाइन थे और वो टॉपिक वाइज था, सो इसको भी मैं फाड़ दिया, इसको भी फाड़ दिया, इसको भी फाड़ दिया। फिर सिलेबस वाइज जो है उसको, ये मेरे मेन सोर्स था और पेपर 1 के लिए 2019 में बता रहा हूँ, और सिंप्लीफाइड जो था वो पेपर 2 के लिए मेन सोर्स था, और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा चीज़ थी उसको मैं इसमें इंक्लूड कर लिया था पेपर 2 के लिए, लेकिन मेनली सिंप्लीफाइड ही था क्योंकि मेरे पास टाइम कम था, मैं बहुत सारे सोर्सेज के पीछे भाग रहा था। फिर मुझे लगा कि पहले एक बार बेसिक तो करें, और 180 पेजेस के ही कुछ हैं इसके था उस टाइम 180 या 200 पे, मैं सोचा कि पहले बेसिक करता हूँ फिर बाकी और सब यू नो कंटेंट के पीछे भागता हूँ, पहले बेसिक हो जाए तो उसी में जो है मैं मार्क्स ला सकता हूँ। एंड बिकॉज यू नो इन 2019 आई रोट 20 GS टेस्ट, 20 प्लस GS टेस्ट, क्योंकि मैं डेली आंसर राइटिंग भी करता था। फॉर 35 डेज आई डिड डेली आंसर राइटिंग, 5 ऐसे मैं लिखा था, ऑप्शनल का मैं 4 ऑप्शनल टेस्ट लिखा था, और फिर डेली आंसर राइटिंग भी, तो ये सारा मिला के अराउंड 30 प्लस टेस्ट में लिखा था। सो आई वॉज वेरी कॉन्फिडेंट कि अगर पेपर 2 में चूँकि थोड़ा GS से भी रिलेटेड होता है तो मैं कुछ ना कुछ बना के लिख दूंगा। सो ये था सर्वाइवल का वहाँ पर बात थी 2019 में। 2020 में मैं क्या एडिशन किया, मैं डीमिस्टिफाई एंथ्रोपोलॉजी पढ़ा, ये मैं पढ़ा अक्षय जैन सर का जो किताब है तो ये मैं पढ़ा। इसके अलावा मंदप सर का जो है कुछ टूट जो है वो पेपर 2 के लिए
थोड़ा सा रेफर किया था। अगर आप इतने ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ में नहीं पढ़ना चाहते, अगर किताब से पढ़ना चाहते हैं, सो आप अनुदीप सर का ब्लॉग है और वो बहुत अच्छे से अनुदीप देरू शेट्टी रैंक वन थे, तो इनका जो ब्लॉग है वहाँ पे वो बहुत सिलेबस वाइज जो है वो सोर्सेज बताए हुए हैं। सो इफ़ यू आर गुड इन रीडिंग बुक्स तो आई वुड रिकमेंड कि आप यहाँ से देख सकते हैं। बाकी मैं ये सारे सोर्स किया, फिर मैं क्या किया कि अपने एक साथ फ्रेंड के साथ बैठ के सिलेबस वाइज इसको मैं फाड़ दिया, मतलब पेजेस अलग कर दिया, और सिलेबस वाइज जो है जो इसमें ये वाली चीज़ें जोड़ दी है ना, जोड़ करके एक स्टेपल कर लिया। सो माई एम वॉज कि मेरा सिलेबस अच्छे से हो जाना चाहिए। जैसे आर्कियोलॉजी के लिए कहीं से ज़्यादा वैल्यू एडिशन नहीं किया, आर्कियोलॉजी का बस सचिन सर का एक दो पेज मैं इसमें डाला था। आर्कियोलॉजी में ऐसे भी ना 100 क्वेश्चंस अगर आप प्रिपेयर कर लेते हैं आई थिंक दैट विल सफाइस, और आर्कियोलॉजी ज़्यादा याद नहीं रहता एंड में, बहुत ज़्यादा कंटेंट होता है। सो मैं रिविज़न पर फोकस करा और सिलेबस वाइज नोट्स को जो है वो कंपाइल कर लिया। आई थिंक आई एम क्लियर है ना। सो ऐसे कर लिया और कहीं कहीं पे लगता था कि मेरे खुद के अगर नोट्स अच्छे, जैसे रीजनलिज्म पे मुझे कहीं अच्छा नहीं मिला, तो रीजनलिज्म पे क्योंकि हम लोग जीएस में भी पढ़ते हैं, तो इसको मैं अच्छे से अपने हैंडराइटिंग में लिख करके इसके साथ जोड़ दिया। तो ऐसे करके इतना मेरा खुद के जो है वो ऐसे नोट्स बन गए। एनी क्वेश्चन ऑन सोर्सेस? और इसके अलावा मैं एक और चीज़ बताता हूँ, एक सेकेंड। सोर्सेज में एक और चीज़ है कि वैल्यू एडिशन। अब वैल्यू एडिशन क्यों? सी, सारे लोग जो है वो ये सब किताबें पढ़ेंगे। जब ये बुक आ गया सो आई वॉज अवेयर मार्केट में ऐसा आ रहा था कि यार बहुत ज़्यादा कंटेंट है नहीं। ये क्या है कि मैं इसलिए पढ़ा क्योंकि मैं पहले से पढ़ चुका था, माई बेस वॉज देयर, दैट्स वाई आई वॉज वेरी कम्फर्टेबल विद दिस बुक। बहुतों को ये बुक नहीं समझ में आएगा। वैल्यू एडिशन क्यों किया कि मुझे पता कि सारे लोग ये बुक पढ़ रहे हैं तो वो कुछ चीज़ लिखेंगे, सेम एग्जांपल्स लिखेंगे, तो मुझे एग्जांपल्स चेंज करने थे, कुछ नए एग्जांपल्स करने थे। तो वैल्यू एडिशन के सोर्स कहाँ से हुए? मैं गूगल करता था। टॉपिक्स तो आप गूगल करेंगे आपको रिसर्च आर्टिकल्स मिल जाएंगे, दो तीन आदमी बैठ करके आराम से हम लोग जो है 2019-2020 दोनों बार में हम लोग दो तीन आदमी बैठते थे, दो दिन तक बैठते थे, 10-12-13 घंटे लगाते थे और पूरा जो है वो वैल्यू एडिशन वाली चीज़ें को निकाल लेते थे। तो ये करता था। और वैद सर कुछ जो है वो न्यूज़ वाले आर्टिकल शेयर करते थे, अगर आप वैद सर के पास नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, ये आपको गूगल पे मिल जाएगा। कोई भी आप गूगल करेंगे ना, वैल्यू एडिशन फॉर ये न्यूज़ रिलेटेड वैल्यू एडिशन फॉर एंथ्रोपोलॉजी, आप गूगल करेंगे एक दो कोचिंग इंस्टीट्यूशंस के आपको लिंक मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप ऐड कर सकते हैं, आप गूगल कर सकते हैं। बहुत सारे टेलीग्राम चैनल हैं, वहाँ पे कुछ नए एग्जांपल्स मिल जाएंगे। और 50 से 60 मेरे पास एक पॉइंटर्स हो जाता था और कुछ चीज़ें जो इसमें हैं वो तो मैं लिखता ही था, ऐसा नहीं है, क्योंकि लोग कितना भी सेम सोर्सेज को फॉलो करते हैं आई वॉज वेरी श्योर कि दे वॉन्ट बी एबल टू राइट दैट मच, या कुछ लिखते भी तो कोई दिक्कत नहीं है। मेरा अप्रोच थोड़ा अलग है, मार्क्स तो मतलब जो है उसका मैं उतना फिक्र नहीं करता था। यू शुड ऑल्सो डू नॉट थिंक, होता क्या है कि देखो जो 6 लाख लोग प्रीलिम्स में बैठते हैं 10,000 लोग क्लियर करेंगे है ना, मेंस लिखेंगे, लेकिन इसमें से जो 2-3 हज़ार लोग होंगे वो ये मेरा एनालिसिस था अपने आप को मोटिवेट करने के लिए, अपने फ्रेंड के साथ बैठ के ये मैं सोचता था कि 2-3 हज़ार लोग तो प्रिपरेशन लेट स्टार्ट करेंगे, रिजल्ट का वेट करेंगे, तब तक मैं ये 2-3 हज़ार लोगों से आगे हो जाऊँगा। 2019 में ये सोच के भाई, मतलब जब थोड़ा डिमोटिवेशन होता था तो मैं ये सोचता था कि 5,000 लोग जो हैं वो 5 से 6 हज़ार लोग वो अच्छे से पढ़ेंगे, इसमें से बहुत कम होंगे जो टेस्ट सीरीज़ लिखेंगे अच्छे से। तो अल्टीमेटली कॉम्पिटिशन जो वो 3 से 4 हज़ार में ज़्यादा होगा, और इंटरव्यू के लिए तो इतना लोगों को बुला ही लेते हैं ना, 2200 को बुला लेते हैं, और उसके बाद तो फिर आपका इंटरव्यू पे बहुत डिपेंड करता है। सो ये मेरा एनालिसिस था कि चलो अगर मैं इस कंसिस्टेंटली अगर 90 डेज पढ़ता हूँ आफ्टर प्रीलिम्स और थोड़ा मेरा प्रीलिम्स से पहले प्रिपरेशन हो जाता है और आंसर राइटिंग करता हूँ तो मैं एक कॉम्पिटिशन में रहूँगा। तो ये दिमाग में था मेरा और ये चीज़ मैं 2019 और 2020 दोनों में फॉलो किया कि टाइम जो है वो जो प्रीलिम्स और मेंस के बीच का टाइम होता है उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज करें। उसमें आप
जो है वो डेली ये बना ले, दैट आई विल शेयर इन माई टेलीग्राम चैनल ऑल्सो कि कैसे मैं जो है 10 घंटे या 11 घंटे कैसे पढ़ता था, कैसे दिन को स्लॉट्स में डिवाइड किया हुआ था और एक स्लॉट में एक चीज़ें पढ़ता था. इफ़ यू वॉन्ट देन आई कैन डिस्कस हियर ऑल्सो लेटर. ओके, हाँ कोई क्वेश्चन? राइट राइट राइट. तो उसको मैं डिस्कार्ड कर देता था, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाता था कि मैं समझूं एग्जैक्टली क्या, क्योंकि उसमें टाइम जाता है. जस्ट पिक द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स अकॉर्डिंग टू यू, व्हाट इज इम्पॉर्टेंट यू कैन पिक, बिकॉज इट विल हैपन इफ यू आर डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज, यू नो फॉर अ सिंगल टॉपिक यू विल हैव 15 पॉइंट्स. तो आपको अपना तभी ब्रेन यूज़ करना है कि कौन 10 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है अकॉर्डिंग टू द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन, कौन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उसी को रखे, बाकी सबको मैं ऐसे काट देता था. अपने इसमें नोट्स है, बुक है, उसमें भी ऐसे मैं कट कर देता था कि इसको तो मैं नहीं देखूँगा. सी आई ऑलवेज स्टडीड इन क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट, है ना, आपको पता चल जाएगा कि अगर मानिए क्वेश्चन है फॉसिल पे अगर नर्मदा मैन है उस पर क्वेश्चन है या किसी और पे है, तो आपको पता है कि इतने नंबर ऑफ पॉइंट्स ही रिक्वायर्ड हैं. अगर 15 पॉइंट्स हो रहे हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस में, दैट इज़ नॉट रिक्वायर्ड. 10 पॉइंट्स जो है वो सफिशेंट हो जाता है फिजिकल का, और 5 कल्चरल का, 3-4-5 मैक्स. तो उसी में आप इतना ही आपको याद करना मुश्किल हो जाता है. ऐसा हुआ था ऑस्ट्रेलोपिथेकस कहीं हुआ था कि मेरे पास 15 पॉइंट्स, तो 15 पॉइंट्स मैं क्यों याद रखूं? हाँ जी, एंथ्रो में क्या किया था मैं बताता हूँ. एवरीथिंग आई स्टडीड इन क्वेश्चन एज अ फॉर्मेट. अब एक चीज़ आपको मेरे बारे में जान लेना बहुत ज़रूरी है कि अगर मैं कोई चीज़ पढ़ लिया और बार बार रिवाइज कर लिया, मैं बहुत अच्छे से उसको एग्जामिनेशन में लिख पाता हूँ. ये मेरा स्ट्रेंथ है, दैट आई न्यू. सो मैं ज़्यादा सोर्सेज के पीछे इसलिए भी नहीं भागता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैं एक सोर्स को बहुत बार पढ़ लूँगा तो मैं अच्छे से उसको रिप्रोड्यूस कर पाऊँगा. और होता क्या है कि अगर मुझे एक बेस तैयार हो जाए, है ना, और नया क्वेश्चन आ जाए, न्यू क्वेश्चन, जिसको मैं क्वेश्चन ऐसा फॉर्मेट में नहीं पढ़ाऊँ, विच आई हैवन स्टडीड लाइक क्वेश्चन ऐसा फॉर्मेट, बट इन एग्जामिनेशन आई एम एबल टू यूज़ माई नॉलेज टू फ्रेम आंसर्स. आई जनरली डू नॉट फाइंड मच डिफिकल्टी इन फ्रेमिंग आंसर्स. सो फॉर मी इट डजेंट मैटर कि मैं क्वेश्चन आंसर में पढ़ाऊँ या टॉपिक वाइज, क्योंकि अगर आप टॉपिक वाइज पढ़े हैं देन यू माइट फाइंड इट ईजी टू फ्रेम आंसर्स फॉर न्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन, क्योंकि देर इज़ अ थोड़ा वाटर टाइट कंपार्टमेंट है. बट मेरे लिए दिक्कत नहीं होता है, तो इसलिए मैं फॉर जी एस एंड फॉर एंथ्रोपोलॉजी के लिए भी मैं बेस जो है वो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में पढ़ा. अब जी एस के लिए मैं बताता हूँ, जी एस के लिए क्या क्या कि जो जी एस वन में है, जी एस वन सी माई मार्क्स क्या है, जी एस 2019-2020 पेपर 1, 2, 3, 4. सो यहाँ पे जो मार्क्स रहा वो 106-115, दिस इज़ हाईएस्ट ऑल ओवर इंडिया, 103-111-81-92 और यहाँ पे 138 था. उस समय इसका मार्क्स बहुत ज़्यादा इन्फ्लेट हुआ था, यहाँ 106. सो इसमें क्या करता था कि मैं मॉडल आंसर से ही पढ़ लेता था, जो विजन आईएएस के मॉडल आंसर्स हैं. अगर हिस्ट्री वगैरह है तो वो 2 साल के मॉडल आंसर्स पढ़ लेता था और वो बेस मेरा तैयार हो जाता था और मेरे खुद के थोड़े नोट्स थे, उससे मैं नए क्वेश्चन को भी मैं फ्रेम कर लेता था. तो दैट वाज माय स्ट्रेंथ. हाँ बोलिए. पेपर टू के लिए सिंप्लीफाइड किया था, सिंप्लीफाइड बाद में सर 2020 में माई बेस वॉज डीमिस्टिफाई एंथ्रोपोलॉजी.
वो बेस था। बट अगर आप पहली बार डिमिस्टिफाई पढ़ेंगे, मैं डिस्क्लेमर डाल देता हूँ, आपको उतना समझ में नहीं आएगा, हो सकता है आप अच्छा ना कर पाएँ। सो ये ध्यान में रखें कि आप ब्लाइंडली कुछ भी चीज़ फॉलो ना करें, वॉट एवर आई एम सेइंग आप उसको एज अ रेफरेंस माने, देन मेक योर ओन स्ट्रैटेजीज। देखो मेरा स्ट्रैटेजी थोड़ा अलग था बाकी और सब मतलब ईयर के, और मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कि तो मैं टॉप करूँगा या कुछ करूँगा। मेरा ये था कि मुझे ये मार्क्स लेके आने, मुझे टॉप 50 में आ जाना है, टॉप 70 में आ जाना है, बस वो मेरा एम रहा। सो आपका जो भी हो, मेरा राइटिंग स्टाइल मैं बता देता हूँ, व्हाट वाज माय राइटिंग स्टाइल, है ना। मैं पेपर भी दिखाऊंगा आपको। सो इसमें दो टाइप का राइटिंग स्टाइल होता है, वन इज़ पैराग्राफ, जिसमें आप पैराग्राफ में लिखें, है ना। वन होता है पॉइंट वाइज। सो यहाँ पे एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि वैद सर जो है वो फाइन है पैराग्राफ का, कि कोई भी चीज़ लिख रहे हो तो आप थोड़ा इलाबरेट करके लिखें, और वहाँ पे मैं कोचिंग किया। पॉइंट वाइज जो है वो बाला सर बोले थे कि पॉइंट वाइज लिखो, और ये मेरा खुद का भी अप्रोच है पॉइंट वाइज लिखना। जीएस के पेपर देखोगे, किसी ने कुछ नहीं बताया, लेकिन मैं शुरुआत से ही पॉइंट वाइज लिखता था, क्योंकि इन क्लास 9th एंड 10th ऑल्सो आई यूज टू राइट ज्योग्राफी एंड हिस्ट्री क्वेश्चन इन पॉइंट वाइज इन माई स्कूल डेज। सो पॉइंट वाइज ये मेरा इनहेरेंटली आता था। ये बॉक्स बनाना जो होता है, ये अंडरलाइन करना होता है, स्कूल में तो मैं एक स्टेप और आगे जाता था, जब मैं स्टार मार्क भी देता था, तो ये स्कूल का ही मतलब वो मेरा देन था कि इसमें मुझे कभी दिक्कत नहीं होता था। फिर मैं क्या किया, मेरा राइटिंग स्टाइल दोनों का मिक्स आप देखोगे, और प्लस डायग्राम्स वगैरह तो हैं कि मैं इस दोनों को मिक्स करता हूँ। पॉइंट वाइज भी लिखता हूँ, और थोड़ा यू नो पॉइंट को थोड़ा बड़ा भी लिख देता हूँ व्हेनेवर रिक्वायर्ड। इन जीएस आई ऑलवेज राइट पॉइंट्स इन मैक्सिमम 3 लाइंस, लेकिन एंथ्रो में थोड़े लंबे पॉइंट्स लिखता हूँ, और उसमें पैराग्राफ, लेकिन मैं एंथ्रो में भी फटाफट चेंज करता हूँ। ऐसा नहीं कि बहुत लंबा पैराग्राफ लिखूंगा, ऐसा नहीं होगा। यू नो सॉफ्ट कॉपी ऑफ ऑल माई टेस्ट सीरीज विल बी यू नो अवेलेबल ऑन दिस कोचिंग इंस्टीट्यूट वेबसाइट एंड ऑन माई टेलीग्राम चैनल। ऑलमोस्ट फॉलो करता था, लेकिन सी यूपीएससी बहुत तेज़ है, वो क्या करेगा कि आप जैसे प्रिपेयर किए हो ना, डिट्टू वैसा क्वेश्चन हो सकता है ना दे, लेकिन आपके दिमाग में वो फ्रेमवर्क रह जाएगा, तो उस समय आपको एग्जामिनेशन में खुद से डिसाइड करना है। दैट इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट कि वॉट दे आर आस्किंग, वॉट इज़ द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन। जनरली लोग इसमें गलती कर देते हैं, मेरे फ्रेंड लोग भी कुछ गलती किए कि इवन दो हम लोग सेम सोर्स से पढ़े, है ना, सेम जीएस के लिए वैसा अप्रोच रखे, लेकिन बहुत बार क्या होता है कि जो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में पढ़े तो उसी तरह सोचेंगे एग्जैक्टली लिख के आके, नहीं वैसा ना करें। व्हेनेवर यू आर गोइंग टू एग्जामिनेशन हॉल, गो विथ एन ओपन माइंड, गो विथ अ ओपन माइंड सेट, है ना। क्वेश्चन आएगा वहाँ पे थोड़ा एनालाइज करें कि व्हाट इज़ द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन, देन फ्रेम यू नो फ्रेम योर रिस्पॉन्स। और जो पहले चूंकि आप फ्रेम किए हुए रहोगे तो थोड़ा उससे हेल्प मिलता है, और ट्राई टू कवर ना ब्रॉडर पर्सपेक्टिव। राइट वेट आई विल जस्ट सी द क्वेश्चन। पेपर वन में था ना, सी बहुत दिन हो गया मुझे ये पढ़े हुए एग्जैक्टली क्या क्या है। सी पेपर वन में मैं कौन कौन क्वेश्चंस अटेम्प्ट किया था, मैं एक पेपर का ही डिस्कशन रख देता हूँ अभी, ठीक है। ये सारा क्वेश्चंस मैं ले लेता हूँ यहाँ पे, कैसे मैंने लिखा था, कैसे क्या किया था, पेपर वन का डिस्कशन मैं आता हूँ। ये एक सेकेंड, टेस्ट सीरीज़ अगर ऑप्शनल का देते हैं, जस्ट आई एम डिस्कसिंग टेस्ट सीरीज़ कैसे देना चाहिए, मेरा क्या अप्रोच रहता था, जो मैं बोला कि शुरुआत के 20 दिनों में मैं कस के पढ़ाता एंथ्रो 2019 में, एंड में मैं दो टेस्ट लिखा था, है ना, नॉर्मली लिखा था रूम पे यू नो बैठ के दो टेस्ट लिखा, आई थिंक वैद सर के यहाँ जाके लिखा था। फिर उसमें 19 क्वेश्चन होते हैं, आपको 19 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं, उसमें मैं 11 क्वेश्चन बस कर पाया था। एक बेस उसका भी मैं शेयर करूँगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, दैट यू कैन सी द डिफरेंस
जो ये पहला टेस्ट लिखा एकदम बहुत बेसिक लिखा हूँ, फिर बाद में जो लिखा था उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट था। सो इस बार मैं क्या प्लान किया था, इवन दो आई वॉज नॉट एबल टू एग्जीक्यूट इट, कि मैं 2 या 3 फुल टेस्ट लिखूँगा, 3 फुल टेस्ट, मतलब paper 1 plus paper 2, ऑलमोस्ट 6 है ना, 20-20 दिनों के गैप पे लिखूँगा। जैसे अगर आप इस बार देखें तो एक आप 5th November को जो है, अगर अभी से अगर 15 दिन का लिखें, 5th November को एक टेस्ट लिख सकते हैं, दूसरा 25th November को लिख सकते हैं, तीसरा जो है 15 December के आसपास लिख सकते हैं। तो इस टाइप से 2 दिन लगातार दे दें, ये बेस्ट होना चाहिए। लेकिन लास्ट ईयर मैं एक ही एंड में बस एक लिख पाया था, वो भी ब्रेक में जाके। और इसके अलावा मैं क्या करता था, इस बारे में क्या किया कि rather than writing test, मैं जो है एक पेज पे या बोर्ड पे स्क्रिबल करता था क्वेश्चन, और स्क्रिबल करता था कि ये चीज़ मैं, ये थिंकर हो गया, ये हो गया, ऐसे ऐसे स्क्रिबल कर देता था। तो इससे चीज़ें याद हो जाती थी, बार बार आप लिखोगे, बार बार प्रैक्टिस करोगे तो चीज़ें याद होंगी, और चीज़ें जनरली मेंस से जस्ट 1 महीने पहले याद होती है। बहुत बार आप तैयारी करते रहेंगे, याद अच्छे से होंगे नहीं, तो वो लास्ट में जाके बहुत याद होते हैं। बट कोशिश करें कि जो आपका मेंस का जो 90 डेज का ब्रेक होता है, आप शुरुआत से ही याद करते रहें। मैं कोशिश करता था याद करने का, लेकिन 70% या 60% ऑफ जो भी है वो लास्ट के 1 महीने में जाके याद होता था। सो इन 2019 ऑलमोस्ट आई डिवोटेड मोर देन 50% ऑफ टाइम फॉर ऑप्शनल, ऑलमोस्ट 2 months, और इन 2020 जो है उसमें फिर ऑलमोस्ट 35%, 1/3 से थोड़ा ज़्यादा, 35% जो है मैं टाइम डिवोट किया था ऑप्शनल के लिए। अब यूनिक, मैं आंसर को कोशिश करता था यूनिक बनाने का। अब यूनिक कैसे बनाएंगे, तो एक तो मैं बताया वैल्यू एडिशन के जो मैं पॉइंट्स बताए, अपने केस स्टडीज़ को अलग कर देता था, अपने एग्जांपल्स को अलग कर देता था। दूसरा, आई यूज़ टू ऐड एडमिनिस्ट्रेटिव डायमेंशन, ये आप paper 2 में बहुत अच्छे से ऐड कर सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव डायमेंशन ऐड करिए। और टॉपिक सेलेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप सारा जो सिलेबस है, चूँकि इफ़ यू सी द पैटर्न UPSC इज आस्किंग, दे विल आस्क क्वेश्चन फ्रॉम द लीस्ट वो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स एज वेल, तो कवर इंटायर टॉपिक, कवर ऑल टॉपिक सिलेबस, कवर ऑल सिलेबस, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट नाउ इट इज़। इसमें आप जो है इसके वजह से आप अच्छे क्वेश्चन भी सेलेक्ट करेंगे। और फिर मैं डायग्राम्स वगैरह बहुत बनाता था, डायग्राम्स, फ्लो चार्ट्स, ये मैं थोड़ा शेयर करूँगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, ये वाला चीज़। टेलीग्राम चैनल जो है वो शुभम कुमार नोट्स एंड स्ट्रैटेजी .com है, https ऐसे करके कुछ होगा, .me, कुछ गलत होगा तो बताइएगा। हाँ, डबल होगा। अगर किसी को पर्सनल डाउट होगा तो दैट ऑल्सो यू कैन मेल मी, एक अलग से एक मेल आईडी बना दिया हूँ। जब भी मैं फ्री हूँगा, अभी तो मैं उतना फ्री नहीं हूँ, लेकिन इसके बाद मैं थोड़ा फ्री रहूँगा, तो मैं कोशिश करूँगा आपके डाउट्स को ले लेने का। आप प्लीज़, अगर आपको नंबर मेरा मिल गया है तो आप इधर उधर मतलब ना भेजें या आप कॉल ना करें, क्योंकि पर्सनली इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट टू एड्रेस द पर्सनल डाउट्स। यहाँ पे मैं डिस्कशन भी अलाउ कर दिया हूँ, सो जब भी वैसा मुझे कुछ इम्पोर्टेंट लगता है तो मैं पर्सनली भी रिप्लाई कर देता हूँ। हाँ हाँ, मैं पेपर डिस्कस करूँगा, जस्ट रिमाइंड मी, मैं उस पर मैं बता दूँगा। तो एक ये चीज़ था, और अप्रोच में मैं बताया पॉइंट और पैराग्राफ को मिलाता था, जस्ट 1 सेकेंड। और मैं स्कॉलर्स बुक्स, ये सब जो है स्कॉलर्स बुक्स, ये सब आपको इसी से मिल जाएगा, डीमिस्टिफाई एंथ्रोपोलॉजी में दिया हुआ है, आप थोड़ा गूगल भी कर सकते हैं, ये सब चीज़ को इंक्लूड करता था
अगर 50-60% भी याद हो जाता था तो आई थिंक दैट इज मोर देन सफिशियंट. एंड वन मोर थिंग, इंटरलिंकिंग ऑफ टॉपिक्स. जो पेपर एक तो विद इन पेपर कर सकते हैं, पेपर वन के जो कुछ टॉपिक्स हैं उसमें कर सकते हैं, और पेपर वन पेपर टू को लिंक कर सकते हैं. पेपर टू में आप इंटरनेशनल एग्जांपल्स दे सकते हैं, ट्राइबल्स के, ट्राइब्स के जो आप पेपर वन में पढ़े हैं, और मैं थिंकर्स जो पेपर वन के हैं उसको भी मैं पेपर टू में यूज़ कर लेता था. और एक और चीज़ है पांचवा, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस जरूर लिखे. ये जरूर करें. वो क्वेश्चन, देर इज़ अ रीज़न वाई यूपीएससी आस्क क्वेश्चन इवन इन ऑप्शनल. कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस में उस समय कोविड वगैरह चल रहा था, उसको भी मैं कहीं ना कहीं जो है वो यूज़ कर लेता था. सो ये ज़रूर करें, वो करंट अफेयर्स वाली जो चीज़ें हैं उसको इंक्लूड कर लिया अपने आंसर्स में. और पेपर टू में तो बहुत अच्छे से कर सकते हैं, पेपर वन में थोड़ा स्कोप कम होता है. और इसके अलावा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करें तो आपको पता लगेगा कि अभी तक ऐसा होता था. 2020 में उन्होंने ऐसा नहीं किया ज़्यादा. क्या होता था कि कुछ क्वेश्चन आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं, यू कैन प्रेडिक्ट विच क्वेश्चन दे आर गोइंग टू आस्क. फिर मैं क्या करता था कि अपने एग्ज़ाम से जस्ट इंटर करने से पहले 5 क्वेश्चंस को मैं रेडी रखता था कि जिसका चांसेस बहुत हाई हैं. आई यूज टू प्रिपेयर दिस 5 क्वेश्चन जस्ट बिफोर एंटरिंग द एग्जाम हॉल फॉर 2020. क्यों? बिकॉज इनिशियली व्हाट हैपेंस कि योर स्पीड विल बी वेरी वेरी स्लो, बट इफ यू हैव जस्ट सीन दिस 5 क्वेश्चंस वेयर द प्रोबेबिलिटी इज हाई, देन यू कैन राइट दोज क्वेश्चंस इन लेस अमाउंट ऑफ टाइम. सो ये थोड़ा मैं इस बार किया था. क्या डाउट था आपका? सर, मैं डाउट वाज रिगार्डिंग द स्कॉलर्स के लिए था. जैसे सर डिफरेंट स्कॉलर्स है, थिंकर्स वाला जो पार्ट है पेपर वन में, जैसे उसमें सर फॉर एग्जांपल मॉर्गन हो गया, उस पर मैरिज के भी उस पर व्यूज है और बहुत सारे उसके वॉक्स भी है पर्सनल. तो यूपीएससी ना बहुत बार क्या करती है, एनालिटिकल क्वेश्चन करती है. जैसे मॉर्गन के क्या व्यूज है मैरिज के रिगार्डिंग, जैसे जो कुछ भी इवोल्यूशन हुआ है, तो सर अपन पूरा नहीं कर सकते. सी ऐसा होगा कि जो भी क्वेश्चन यूपीएससी पूछेगा आपको, मैं दिखाऊंगा कि आपका जो बेसिक नॉलेज है उससे आप 70-80% आंसर कर देंगे. 20% क्वेश्चन नया होगा, उसमें आपको मैनेज ही करना होता है. व्हेनेवर पेपर इज टफ, रिमेंबर दिस, इट इज टफ फॉर एवरीवन. और मैं बताऊंगा कैसे कैसे मैं मैनेज किया हूं. जैसे विक्टर टर्नर एंड लेमिनालिटी कुछ होता है, ये पूछा मैं, एक पेज विक्टर टर्नर के बारे में लिखा और लेमिनालिटी का एक पैराग्राफ लिखा एंड में. क्या लिखा कि सिंस विक्टर टर्नर हैज़ हिज वर्क इन यू नो सिम्बॉलिज्म और सिम्बल्स वगैरह को इंटरप्रेट करने में, ये सब में है. सो लेमिनालिटी वुड बी मतलब रिलेटेड टू दैट कंसेप्ट ओनली, लिख के छोड़ दिया. डू नॉट ब्लफ एग्जामिनर. ऑप्शन में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. वेन एवर दे हैव आस्क्ड ईदर दिस और दिस, बहुत क्लियर है क्वेश्चन, यू नो वेन द क्वेश्चन आर क्लियर, देन डू नॉट ब्लफ. For example, in paper 2, they asked about, 1A, Fortes का कुछ question था, है ना? Mayor Fortes. मुझे उस time क्या हुआ कि मैं पढ़ा तो था लेकिन कुछ याद नहीं आ रहा था, तो मैं उसमें कुछ नहीं लिखा, 1A मेरा blank था. इसका reason ये भी है कि, Fortes अगर बाद में पूछा होता तो then I could have written something. But it is the first question. Examiner first question से approach करेगा. And if you are bluffing in your first question, then he won't be happy. तो मैं 1A को छोड़ दिया. और 1C में KS सिंह ऐसे कुछ था और मुझे पूरा KN सहाय याद था, तो इसमें भी मैं थोड़ा सा लिखा फिर छोड़ दिया. तो यहाँ पे इनिशियल पार्ट में, उसके बाद भी मुझे 150 मार्क्स आ गए. ऑलमोस्ट 20 मार्क्स का छोड़ने के बाद भी 150 दे दिया, जो कि इस साल मतलब अच्छा स्कोर है. सो ये इसलिए मैं किया कि मुझे कुछ सीनियर्स भी बोले थे कि इनिशियल में गेस नहीं करना है. फिर एक क्वेश्चन था एक्सपेरिमेंटल एथनोग्राफी. एथनोग्राफी एवरीबडी नोज, तो एथनोग्राफी पे बहुत अच्छे से लिखा. एक्सपेरिमेंटल वाला पार्ट थोड़ा सा टच कर दिया कि एक्सपेरिमेंटल से क्या हो सकता है कि एथनोग्राफी में थोड़ा एक्सपेरिमेंट करेंगे, कुछ नए चीज़ें लाएंगे, नया कंसेप्ट लाएगा. फिर बाद में जब गूगल किया तो थोड़ा उससे लिंक था, तो वो मेरा काम हो जाता. तो वेन एवर यू आर गेसिंग, आप ऐसा गेस करें कि आप ब्रॉडर गेस करें, इट इज़ नॉट रॉन्ग ऑल्सो, है ना, जो आपका अंडरस्टैंडिंग है वैसे गेस करें, लेकिन स्पेसिफिक गेस ना करें कि यही होता है, तब तो एग्जामिनर सोचेगा कि आप उसको बुरबक बना रहे हैं. हाँ, हाँ,
नहीं यही सब गूगल वगैरह करके और जो न्यूज़ वाले को फॉलो करके थोड़ा डिस्कशन करके, आप फ्रेंड्स के साथ डिस्कशन करेंगे जिनका प्रिपरेशन अच्छे अच्छा लेवल का है तो आपको समझ में आ जाएगा, आप कोई भी टॉपिक उठाएंगे समझ में आ जाएगा कंटेम्प्रेरी रेलेवेंस क्या है। नहीं तो आप रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ लीजिए, वो टॉपिक डालिए और आपको एक एक दो रिसर्च आर्टिकल मिल जाएंगे और बहुत आसान है ये सब करना। अगर 19 क्वेश्चन है तो अगर आप 3 से 4 नहीं नहीं पेपर टू में तो ज़्यादा कंटेम्प्रेरी रिलेवेंस लिखता था, 10+ क्वेश्चन में मैं कंटेम्प्रेरी रिलेवेंस पेपर टू में लिखता था। और अगर आप पेपर वन में 4-5 में भी लिख देते हैं अच्छे से तो आई थिंक दैट विल सफाइस, वो आपको पेपर जो है वो आपको आपका पेपर को अलग कर देगा। राइट यही तो, इसलिए तो मैंने बुक्स ज़्यादा रेफर नहीं किए थे और उस समय तो अक्षय जैन सर का बुक जस्ट आया ही था। सो पुराने बुक्स में क्या होते हैं कि द एग्जांपल्स दैट दे गिव इज यू नो आउट ऑफ ये कंटेक्स्ट, वो 5 साल 10 साल 15 साल पुराने, वो आप लिखेंगे तो उतना फ़ायदा नहीं करेगा। थिंकर्स के लिए मेरा वही था, वो तीनों जो मैं बोला वर्णित नेगी से मैं ऐड किया था, वर्णित नेगी सर के नोट से, अक्षय सेन सर का नोट्स था। और इसके अलावा बहुत पहले जो लास्ट वाला जो टॉपिक्स होता है ना सिम्बॉलिज्म, और वो बहुत गंदे टॉपिक्स हैं, पोस्ट मॉडर्निज्म है ना, तो इसको मैं थोड़ा सा ब्रेन ट्री का एक अलग से थिंकर्स का आता है बहुत पतला सा, तो वो पोस्ट मॉडर्निज्म जो है वो ब्रेन ट्री से रेफर किया था और वहाँ पे कुछ रिफ्लेक्सिव एथनोग्राफी था, सो कुछ वैसा कुछ था। तो उसी का हेल्प से फिर जब रिफ्लेक्सिव एथनोग्राफी ये हो सकता है, उसी का हेल्प से मैंने एक्सपेरिमेंटल एथनोग्राफी लिखा था। कहीं का भी नॉलेज कहीं भी यूज़ हो जाता है, पढ़ने का तरीका ये सब चीज़ भी हमेशा ध्यान रखें जो भी चीज़ पढ़ रहे हैं। मैं रेफ़र नहीं किया था बट मैं चाहूँगा कि आप इग्नू रेफ़र करो, एज अ रेफरेंस रेफ़र करो, जब भी आपको कहीं पे कंटेंट नहीं है देन यू कैन रेफ़र इग्नू, बट मैं कहीं ज़्यादा रेफ़र नहीं किया था। मैं क्या करता था, अपन नोट्स बना लिया, मुझे वही बहुत भारी लगता था याद करने में जो भी है। और कभी कभी ऐसा होता था कि मैं पढ़ते पढ़ते अगर मुझे कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा है नोट्स में तो मैं गूगल करता था, उसके एक दो ना वीडियो देख लेता था यूट्यूब पे, तो मुझे समझ में आ जाता था। मतलब इवन दो आई डिड नॉट स्टडी एनी बुक बट कंसेप्ट वाइज मैं क्लैरिटी जो है वो मैं लेते आता था। एंड यूट्यूब पे मैं ट्राइबल्स के लिए मैं भी भारत देखा था, एंड यस्टरडे आई केम टू नो दैट मैं भी भारत करके एक यूट्यूब चैनल भी है, जो बंदे ने उसको पूरा डॉक्यूमेंट किया था उनका खुद का चैनल हो गया मैं भी भारत, दैट यू कैन रेफर, क्योंकि एक थोड़ा नो एक इंटरनल एक फीलिंग आएगी आपको जब ट्राइबल्स के बारे में लिखेंगे तो ये थोड़ा ये सब डॉक्यूमेंट्री वगैरह देख लेने से फ़ायदा ही होता है। फॉसिल और ये सब के लिए डीके भट्टाचार्य सर का कुछ कुछ है, तो कहीं कहीं वीडियो मैं जो है यूट्यूब पे देख लेता था। आर्कियोलॉजी के लिए डीके भट्टाचार्य सर जो है उन्होंने ही मेड वेरी गुड वीडियो, सो समटाइम्स आई यूज्ड टू यू नो आई डू नॉट मेक नोट्स, बस लिसन करता था, वो एक ब्रॉड ओवरव्यू जो है आधे घंटे एक घंटे में दे देते थे, दैट एक्चुअली हेल्प मी दिस ईयर वट एवर आई वॉज राइटिंग। सो एक यू नो एक अंडरस्टैंडिंग होना, एक एक तो याद करना चीज़ हो गया कि जब आप जस्ट रोट लर्न कर लिए और जस्ट वहाँ उगल दिए, एक होता है कि जब वेन यू हैव अंडरस्टैंडिंग नो, सो उसमें क्या होगा कि वेन एवर द क्वेश्चन इज टफ देन योर अंडरस्टैंडिंग योर यू नो क्लैरिटी विल हेल्प यू। सो यहाँ पे आर्कियोलॉजी का कुछ कुछ वीडियो देखा था, सर का अप्रोच देखा था, तो मुझे अच्छा लगा था, दैट हेल्प मी। हाँ वन सेकेंड, सी जनरली लोग टेस्ट सीरीज जो है वो लिखना डिले कर देते हैं, अब लोग बोलते हैं कब लिखे टेस्ट सीरीज, सो जैसा कि मैंने बताया टेस्ट सीरीज़ का एक जीएस का तो आपको टेस्ट सीरीज बहुत जल्दी लिखना चाहिए, ऑप्शन में यू कैन लिटिल बिट डिले। व्हाट आई यूज टू डू कि आई यूज टू कवर ओनली वन पार्ट देन आई यूज टू राइट टेस्ट फॉर दैट। अब क्यों ये लिखे, बहुत ज़रूरी है आप मॉक टेस्ट जो है वो लिखें, एंड इफ़ यू आर नॉट एबल टू राइट मॉक टेस्ट कम से कम स्क्रिबल करें, चीज़ों को याद करें, क्योंकि मॉक टेस्ट लिखने से क्या होगा कि आपको चीज़ें याद होंगी। इफ़ यू आर वेरी अफ्रेड टू राइट मॉक टेस्ट तो इसका दो तरीका है, आप क्या करें कि जैसे वन पार्ट है इनिशियल पार्ट, व्हाट आई डिड आई मेड वन पेज चीट नोट,
जो थिंकर उंकर हैं जिनको ये मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ बुक्स वगैरह, एक पेज का ट्रीटमेंट बनाया, यहाँ पे आया और एक टेस्ट लिख दिया, और मैं थोड़ा टाइम लिमिट को भी थोड़ा ओवरशूट कर देता था शुरुआत में. लेकिन यू शुड बी यू नो यू शुड बी वेरी क्लियर दैट व्हेनेवर यू आर डूइंग दिस यू शुड नॉट कंटिन्यू इट. आई हैव सीन मेनी पीपल कंटिन्यूइंग इट एंड देन रूइनिंग देयर अटेम्प्ट. In UPSC exam, it will affect your thing. See, in GS also what I did, for first test, I read question, I read answer, and then I took one day break, then I wrote. Even after that, I was able to attempt only 13 question in 3 hours 15 minutes. First question jab GS ka main likha tha, in introduction, it took me 15 minutes, reason ke. Phir second test kaise likha, I read only questions, आंसर्स नहीं देखे, क्वेश्चंस को रीड किया, उसको थोड़ा गूगल किया, फिर जाके लिखा. थर्ड टेस्ट में मैं कुछ नहीं देखा, फिर लिखा, फिर कभी उसका देखा ही नहीं. सो ये अप्रोच मैं थोड़ा अपने से लगाया कि यार अपने ये बहुत दिक्कत है 3 घंटे का टेस्ट लिखने में, तो ऐसे करके मैं अपना जो इनिशियल यू नो वो हर्डल्स होते हैं स्टार्ट करने में, उस चीज़ को मैं हटाया. ऑप्शन के लिए मैं एक पेज का चीट कोड बनाया था शुरुआत के 1-2 टेस्ट में, फिर कभी नहीं बनाया. टाइम मैनेजमेंट का इशू हमेशा रहता था ऑप्शनल के टेस्ट में, बट इन 2020 व्हेन आई रियलाइज दैट टाइम मैनेजमेंट जो है वही प्रॉब्लम हो सकता है मेरे लिए, देन आई रोट इन दैट ब्रेक आई रोट 2 टेस्ट एंड आई कंप्लीटेड पेपर इन 3 आवर्स एग्जैक्ट. तो वो फिर इट हेल्प मी इन फाइनल एग्जामिनेशन. हाँ क्वेश्चन, हाँ ऐसे आई हैव गिवन यू नो 5.5 आवर्स का लेक्चर विजन में, वो कल तक या परसों तक आ जाएगा. मेरा गला भी इस वजह से ख़राब हो गया, मैं परसों दिया बहुत लंबा बहुत अच्छे से दिया हूँ, है ना. वो आपको नहीं उसके बाद आएगा तो आप जो है मैं आप मुझे मेल करना, आई विल रिप्लाई. And there are many questions jo you know people asked me before starting this session. I will discuss those also. I will take you know 10 we will take 10 minutes break thoda sa, fir we will discuss. It was a little bit different and it was difficult, but when I saw the paper then I was happy actually. 2019 mein the paper was easy, my preparation was not that much, again I was happy because tough aata 2019 mein I won't be able to attend. 2020 में आई वॉज प्रिपेयर्ड, पेपर केम टफ, आई वॉज हैप्पी कि यहाँ पे रिलेटिव जो होगा रिलेटिव ग्रेडिंग होता है, यू नो ऑल अबाउट दिस नो, कि व्हेनेवर पेपर इज टफ एंड एक ऑप्शनल का है तो उसमें ऐसा होता है कि वो फिर उसी अकॉर्डिंगली चेक करते हैं. देन यू शुड नॉट बी बॉक डाउन इन द एग्जामिनेशन दैट पेपर इज टफ, अब अच्छे से नहीं आता है क्या, किसी को नहीं आता है. तो आप उसी में अगर अच्छे से लिख लेंगे यू वुड गेट बेटर मार्क्स देन अदर्स. सो एज सून एज आई सॉ द पेपर आई वॉज हैप्पी कि चलो एक बार टफ आया है. एंड द थिंग दैट यू हैव टू डू इज व्हेन पेपर इज टफ तो यू हैव टू चूज क्वेश्चन वाइजली. दूसरा ये है कि 70% आफ्टर चूजिंग वाइजली क्वेश्चंस यू वुड बी एबल टू अटेम्प्ट 70% क्वेश्चन वेल एंड यू हैव टू मैनेज 30% क्वेश्चन. अब कैसे मैनेज करते हैं वी विल डिस्कस नाउ. मेरा अटेम्प्ट करने का तरीका ये था कि 1, 2, 3, 4, 5 टोटल 5 क्वेश्चंस वी हैव टू अटेम्प्ट. I will attempt question number 1 here and I will attempt question number 5 here. क्यों? question number 1 से आपका checking start होगा तो वो जो है अच्छा होना चाहिए. It should be good. The quality of answer should be good in question number 1 because that is the start of your copy. That is the start of your answer, है ना. And because in question number 1 and 5 you have 5 questions. Inherently my approach was if I start with question number 1 then I used to give 1 hour. That is not at all practical. If you calculate how much time you have to devote it will come out to be 35 minutes. I think 35 to 5
ऑलमोस्ट है ना. अब इनिशियल 5 मिनट्स आई यूज टू डिवोट टाइम टू सेलेक्ट क्वेश्चन. दिस ईयर आई गेव 7 to 8 मिनट्स, थोड़ा ज़्यादा क्योंकि पेपर वॉज टफ. तो 7 to 8 मिनट्स आई डिवोटेड इन पेपर वन टू ओनली सेलेक्ट व्हाट क्वेश्चन आई हैव टू अटेम्प्ट. फिर जनरली मेरा टाइम मैनेजमेंट जो होता था वो यहाँ तक 2 hours 30 minutes हुआ, और ये आधे घंटे में ये किया. इनिशियली इट विल गो अराउंड 40 मिनट्स, 40-45 मिनट्स चला जाता था, 40 मिनट्स जाता था. सो आई इन 2020 अटेम्प्ट आई सेलेक्टेड अपार्ट फ्रॉम क्वेश्चन 1 and 5 आई सेलेक्टेड क्वेश्चन नंबर 4. एक्चुअली आई सेलेक्टेड क्वेश्चन 4 सेलेक्ट किया था. पार्ट ए एंड बी होता है तो क्वेश्चन 4 पार्ट ए से, पार्ट बी से 2 सेलेक्ट किया था, क्वेश्चन 7 एंड क्वेश्चन 8. और मुझे सबसे ज़्यादा डाउट ये था वेदर टू सेलेक्ट क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 6, ये डाउट था. अल्टीमेटली आई वेंट विद दिस. सो अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर 7 में, सो दे हैव आस्क्ड अबाउट यू नो डिस्क्राइब द बायोकल्चरल रिस्पॉन्स टू एक्सट्रीम क्लाइमेटिक इवेंट्स डायरेक्टली फ्रॉम द सिलेबस है ना. जो 3 आपको मेन जो हम लोग एक्सट्रीम्स पढ़ते हैं, कोल्ड है ना, हॉट टेम्परेचर और एक ऑल्टीट्यूड का, तीनों को मिक्स करके 15 मार्कर में लिखना है. अब क्या है कि द क्वेश्चन हैज़ बीन आस्क्ड वेरी ब्रॉडली, बहुत बड़ा है, एंड फॉर 15 मार्कर्स इट इज़ डिफ़िकल्ट टू कंटेन ऑल द नॉलेज. तो उसमें क्या किया, उसमें जो ग्राफ वगैरह जो आप पढ़ते हैं, जैसे ऑल्टीट्यूड के लिए ये वाला ग्राफ पढ़ते हैं, ये वाला शिफ्ट होता है ना, जो ऑक्सीजन का जो नो ये पार्शियल O2 जो होता है ये ग्राफ में बनाया, उसी तरह जो भी ग्राफ वगैरह है, मैंने 3 से 4 जो है ग्राफ बना दिए होंगे इस 3 pages में. सो ग्राफ्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे. व्हेनेवर द क्वेश्चन कम्स लाइक दैट, व्हेन यू हैव सो मच ऑफ नॉलेज, ट्राई टू प्रोजेक्ट इट थ्रू ग्राफ और समथिंग, बिकॉज एग्जामिनर के लिए बहुत आसान हो जाता है फिर, एंड योर कॉपी विल बी लिटिल बिट डिफरेंट देन अदर्स एंड यू विल सेव टाइम एज वेल. एक किसी ने क्वेश्चन पूछा कि सर आप वर्ल्ड लिमिट का क्या करते थे. अगर आप मेरा पेपर देखेंगे इट वॉन्ट यू नो सफाइज द वर्ल्ड लिमिट इन GS और एंड एंथ्रो एज वेल. एंड जनरली किसी का अगर आप बहुत ज़्यादा वर्ड्स लिखेंगे, मैनी टीचर दे विल सजेस्ट नो राइट मोर, रिड्यूस द लेटर साइज, बट आई वॉज नॉट एबल टू डू इट. और मैं फोकस करता था ये ग्राफ वगैरह बनाओ, पेज को अच्छे से भर दूँ और कंटेंट भी लिख दूँ. कंटेंट वाइज ऑल्सो आई यूज टू वर्क कि कंटेंट में लिख दूँ, बट वर्ड्स पर मैं फोकस नहीं करता था, मैं कम से कम वर्ड्स लिखता था. अगर आप मेरे GS के आंसर्स देखेंगे उसमें बहुत एरो यूज़ करता था, पूरा कंप्लीट सेंटेंस नहीं लिख पाता था, क्योंकि मैं अगर सेंटेंस लिखने जाता था तो आई वॉज नॉट एबल टू कम्प्लीट द पेपर. सो ये वाला क्वेश्चन हो गया. फिर इसी क्वेश्चन में देखेंगे कि एवरीबडी नो अबाउट क्वेश्चन नंबर 7B एंड सी ऑल्सो, हाउ डू मैरिज रूल्स इम्पैक्ट द जीन पूल ऑफ पॉपुलेशन. थोड़ा आप रिलेट कर सकते हैं मैरिज के जो 3 रूल्स हैं, प्रेस्क्रिप्टिव एंड वो जो 3 रूल्स हैं उसके थ्रू जीन पूल में क्या इम्पैक्ट होगा, तो आप अच्छे से ये ना लिंक करके लिख सकते हैं. लेकिन जो पहला क्वेश्चन है कि एक्सप्लेन हाउ वेरिएशंस इन लैंग्वेज यूसेज इज रिलेटेड टू सोशल इनइक्वालिटी, ये टफ क्वेश्चन हो जाता है 20 मार्कर में. तो क्वेश्चन तो यूनिट 7 में अक्षर जैन सर के बुक से ही पढ़ा था, 3 questions हैं और थोड़ा GS का यूज़ किया और उसको इंटरलिंक कर लिया. तो आई वॉज सेइंग नो कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू कवर द सिलेबस वेल. तो इसमें मैं थिंकर्स वगैरह भी लिख दिया था. अगर आप बुक को ध्यान से पढ़ेंगे और लिंक करेंगे तो आप इस क्वेश्चन को भी अच्छे से यू नो अटेम्प्ट कर सकते हैं. अब एग्जैक्टली मुझे याद नहीं कि मैं कैसे कैसे किया था, लेकिन इसमें ऐसे लिंक करके जो है वो किया था. ये सारे क्वेश्चन जो है मैं अटेम्प्ट किया था. फिर अगर क्वेश्चन नंबर 8 देखे, सो एवरीबडी विल नो अबाउट ए एंड बी, कि हाउ कैन सिनर्जाइजिंग द कोर ब्रांचेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी री इन्विगोरेट द होलिस्टिक स्पिरिट ऑफ डिसिप्लिन. सारे कोर ब्रांचेज को मैं डिस्क्राइब किया था और इस पर फोकस किया था कि अगर सारे ब्रांचेज को एक साथ अगर हम रीड करें तो एंथ्रोपोलॉजी का जो होलिज्म एक यू नो एक वन ऑफ द फीचर है, यूनिक फीचर है, दैट विल कम आउट टू बी वेरी गुड. और इसमें फिर जो उसमें जो थिंकर्स के स्टडीज़ वगैरह थे रिलेटेड टू दैट डिसिप्लिन उसको थोड़ा मैंशन किया. सेकेंड क्वेश्चन विल ऑल्सो, हाँ, लेकिन इसमें मैं फिर पॉइंट, मेरा आदत थोड़ा ये है, मैं पॉइंट वाइज कैसे लिखा कि मैं पूरा चारों चीज़ को मैं एक्सप्लेन किया, थोड़े एग्जांपल्स लिखे, फिर
वॉट आई यूज टू डू, आई यूज टू साइन पोस्ट. साइन पोस्ट क्या होता है कि जो क्वेश्चन में दिए हुए वर्ड्स हैं उसको मैं उससे सब हेडिंग बनाता था. मैं लिखता था कि मैं लिखा ऐसे कि सिनर्जाइजिंग द कोर ब्रांचेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी विल लीड टू होलिस्टिक स्पिरिट ऑफ ये. उस सेम लाइन लिखा, उसको डबल अंडरलाइन किया और फिर 1, 2, 3, 4 करके पॉइंट्स लिख दिए. एग्जामिनर चेक करेगा ना, उसको लगेगा कि आपने जो है, अगर आप शुरुआत में टॉपिक से भटक भी गए हो चारों ब्रांचेस को एक्सप्लेन करने में, तो आप वहाँ पे उसको फील आएगा कि आपने लिखा. इसमें मैंने 10 पॉइंट आ गए थे मेरे, कि जैसे अगर कुछ भी स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स भी, कि जब हम सोशो कल्चरल के बारे में पढ़ते हैं, है ना, कोई सोसाइटी को पढ़ते हैं, दैट इज़ योर सोशो कल्चरल, बट उसमें फिजिकल एस्पेक्ट आ जाता है, उसमें डिजीजेस से रिलेटेड एस्पेक्ट आ जाता है, उनका क्या फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है, दैट विल ऑल्सो डिटर्मिन देयर कल्चर, दैट विल ऑल्सो डिटर्मिन कि उनका कल्चर कैसा है. जैसे कि अगर एक यू नो एक ट्राइब है वो इक्वेटर के पास रह रहा है एंड दे हैव सम सोशो कल्चरल थिंग, बट उसका जो यू नो फिजिकल फीचर्स और फिजिकल ये होंगे वो अलग होगा जो ट्राइब जो ऊपर रह रहे हैं, जो यू नो दैट दे आर नॉट लिविंग इन नॉर्थ, जो थोड़ा ट्रॉपिक टेम्परेट जोन में रह रहे हैं. तो इस तरीके से ऐसे ऐसे करके लिंक करके, और जब फिर उसको फिर साइन पोस्ट करते थे कि एक साथ हम पढ़ते हैं तो ये होलिज्म आता है. इस टाइप से कुछ ना कुछ करके वो ऐसे पॉइंट्स जो हैं वो मैं लिख देता था. फिर इसका जो ये दो क्वेश्चन जो है वो बहुत मतलब लोगों को आता होगा. तीसरा क्वेश्चन, हाउ हैव इंटरप्रिटेशन एंड प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा चेंज फ्रॉम क्लासिकल टू कंटेम्प्रेरी राइटिंग एंड एंथ्रोपोलॉजिकल टेक्स्ट. तो ये क्वेश्चन जो है तो वो इसको मैनेज करने का बस था. इसको जो जो भी हम जो एथनोग्राफिक स्टडीज़ थे उसको मैं मेंशन किया और फिर थोड़ा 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 करके दिखाया कि चेंज वगैरह कैसे हो रहा है. इतना मुझे दिमाग में था कि अब जो एंथ्रोपोलॉजिकल टेक्स्ट होता है वो अब ऑनलाइन भी होता है और उसमें हम लोग ये सब सॉफ्टवेयर वगैरह सबका भी यूज़ करते हैं एथनोग्राफी कम्प्लीट करने में. तो वो सब चीज़ एंड में मेंशन कर दिया. फिर अगर 2019 का पेपर देखेंगे अगर आप, तो बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो यहाँ के टेस्ट सीरीज से आए थे. 2020 में थोड़े नए क्वेश्चन हैं. वो क्वेश्चन पूछने का जो पैटर्न है अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो यूपीएससी इज ट्राइंग टू इंटरलिंक द यू नो डिफरेंट टॉपिक्स दैट इज देयर इन योर एंथ्रोपोलॉजी सिलेबस. सो एक बार जैसे इसको कैसे कर सकते हैं, अभी मैं सोचा कि कैसे किया जा सकता है, तो आई यूज़ टू डिस्कस विथ माई फ्रेंड्स, साथ में बैठते थे, टॉपिक्स डिस्कस करते थे. और एक इससे क्या हुआ कि आपका एंथ्रोपोलॉजिकल जो माइंडसेट है ना वो डेवलप होता है. आप थोड़ा धीरे धीरे एंथ्रोपोलॉजिस्ट की तरह थोड़ा सोचेंगे, लिंक करेंगे टॉपिक्स को, तो उससे हेल्प मिलता है. सो वी यूज टू डू इट कि फॉर इंटायर वन मंथ दैट आई हैव टोल्ड यू, उसमें हम लोग 8 hours to 9 hours वी यूज टू डिस्कस ओनली, साथ में बैठ के डिस्कस ही करते थे, एक दूसरे से पूछते थे. ऐसा नहीं था कि मैं अकेले जो है वो तैयारी करता था, वैसा मोस्टली नहीं करता था. जैसे नतूफियन कल्चर, इट इज़ मेंशन्ड इन अक्षर जैन सर्स बुक इन न्योलिथिक, थोड़ा वो मेंशन्ड है. वंस आई न्यू दैट इट इज़ न्योलिथिक साइट, और थोड़ा लेट यू नो मेसोलिथिक और अर्ली न्योलिथिक है. सो वंस आई न्यू दैट एंड आई न्यू द एग्जैक्ट लोकेशन, सो वहाँ पे नतूफियन कल्चर को बहुत अच्छे से लिखा और एग्जामिनर को थोड़ा सा भी फील नहीं हुआ होगा कि इसको जो है वो पढ़ा नहीं है. कैसे नतूफियन कल्चर का एक बार पता चल गया तो वहाँ हेडिंग इंट्रोडक्शन लिखा कि कौन से टाइम का है. यहाँ पे एक फ़ोटो बनाया जो अपना इज़राइल का जो ये है ना, ये वाला मिडिल ईस्ट वाला फ़ोटो बनाया, और नतूफियन ने ऐसे करके मेंशन कर दिया. आप आराम से फ़ोटो बना सकते हैं, ये देखिए. यहाँ पे ऐसे करके आप दिखा दिए, छोटा सा ही बनाया था. तो वर्ल्ड मैप का प्रैक्टिस आप जरूर करें. बनाऊंगा तो मैं बना सकता हूँ, लेकिन वर्ल्ड मैप का जो प्रैक्टिस है वो अच्छा खासा करें. फिर उसके जो की फीचर्स हैं, जैसे वर्ल्ड मैप का मैं कैसे करता था कि अगर मैं अमेरिका का बनाऊंगा फ़ोटो तो ऐसे करूँगा, यहाँ पे ये बे दिखाऊँगा, फिर ऐसे करूँगा.
फीचर्स आपको नहीं छोड़ने हैं तो आपका वर्ल्ड मैप बन जाता है। अगर आप ऑस्ट्रेलिया दिखाएंगे तो आप ऐसे करके अगर आप जो भी चीज़ बना रहे हैं ऐसे दिखा दी और यहाँ पे ये दिखा दी, ऑस्ट्रेलिया अपने आप हो जाता है। तो वर्ल्ड मैप का आप प्रैक्टिस जरूर करें। आई यूज्ड टू यूज इट इन एवरीवेयर इन जीएस, फिर इधर भी अगर जहाँ पे आर्कियोलॉजी वगैरह दिखाना हो। सो एक बार नतूफियन पता चल गया तो आप इसका जो टूल्स वगैरह वेरी कॉन्फिडेंटली टूल्स फाउंड या टूल्स दैट वेयर यूज एकदम अच्छे से दिखा दिए न्योलिथिक के, फिर उसके कल्चर दिखा दिए, उसका सोशल कैरेक्टरिस्टिक्स लिखा, कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक्स, और जो न्योलिथिक के जो होते हैं आपको सब पता है वो लिख दिया, फिर कंक्लूजन एक दो लाइन लिख दिए बस इस तरीके से। मतलब फिर सपीर उर्फ हाइपोथेसिस है, ये नहीं आता था ये, लेकिन मेंशन था थ्योरी पोर्शन में, ये थ्योरी पोर्शन में मेंशन था सर के बुक में। तो इसमें फिर एक पेज मैंने लिखा, इसमें फिर ज़्यादा नहीं लिखा, एक पेज लिख दिया किसी तरह बना के। फिर जेन गॉडल्स कंट्रीब्यूशन इन स्टार्टिंग प्राइमेट बिहेवियर, इसमें मैंने 15 पॉइंट लिखे थे, बहुत अच्छे से लिखा था क्योंकि वो मैं वीडियो देखा हुआ था, और लीकी एलएसबी लीकी के अंडर में ये इन्होंने ट्रेनिंग लिया था। एलएसबी लीकी का कुछ तो था ईयर, तो उसके जब एलएसबी लीकी के बारे में पढ़ रहे थे तो जेन गॉडल मैम का नाम आया था, तो वो सब सारे चीज़ें जो वो अच्छे से लिख रहे। सो यू नो पेरिफेरल नॉलेज ऑल्सो हेल्प्स यू, सो ट्राई टू बिल्ड इंटरेस्ट इन एंथ्रोपोलॉजी, दैट विल हेल्प यू। जैसे डिबेट्स ऑन आर्यन इन्वेजन, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सो अभी क्या है कि आर्यन इन्वेजन ऑलमोस्ट क्लियर है कि आर्यन इन्वेजन हुआ नहीं था, सो यू शुड टेक स्टैंड। और यू नो माई पॉलिसी वॉज लाइक दैट, आई यूश टू टेक स्टैंड इन जी एस ऑल्सो। आपको पता है कि क्या क्या चीज़ सही है नहीं है, उसके अकॉर्डिंग मैं स्टैंड ले लेता था। आप आगे पीछे दिखा दीजिए लेकिन एंड में स्टैंड लीजिए, वो हेल्प होगा, वो एग्जामिनर को लगेगा कि हाँ आप जो है वो अच्छा कुछ एक एंड तक पहुँचे हैं। फिर इसमें मैं पेपर टू में क्या क्या सेलेक्ट किया था ये भी लोग पूछते हैं कि क्या अटेम्प्ट किए थे। सी अटेम्प्ट हमेशा जो है स्ट्रेंथ के वाइज करें, हमेशा स्ट्रेंथ पे करें। अब कहीं पे एक डाउट हुआ था क्वेश्चन में सेवन करूँ कि नहीं करूँ, और एक और क्वेश्चन था सिक्स भी था, और सिक्स को तो एट में डाउट था लेकिन मैं सेवन को क्यों कन्फर्म किया। अब मेरे पास ऑप्शन थे कि मैं एक और क्वेश्चन मुझे आता है, जब मैं 2019 में दिया था आई हैड नो ऑप्शन, मैं उसके अलावा कुछ और कर ही नहीं सकता था क्योंकि मुझे वो अच्छे नहीं आते। तो ऑलवेज फर्स्ट सेलेक्ट ऑप्शंस बेस्ड ऑन योर नॉलेज, सेकंड जब मुझे पांच से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं तो उस समय क्वेश्चन सेवन में ना लैंग्वेज वाला चीज़ दिया हुआ है, मुझे पता है इस लैंग्वेज, एंड आई नो दैट पीपल वॉन्ट रीड लैंग्वेज, उनको उतना नहीं पढ़ते, तब मैं क्वेश्चन सेवन को सेलेक्ट कर लिया क्योंकि उसमें मेरे को थोड़ा एडवांटेज मिलने का होगा तो मिल सकता है। और मुझे बाकी और दो ये तीन क्वेश्चंस जो थे इसमें अच्छे से आते थे, मतलब लैंग्वेज को छोड़ के बाकी दो क्वेश्चंस थे वो अच्छे से आते थे। मुझे पता है कि लैंग्वेज दूसरे लोग नहीं पढ़ते हैं, हो सकता है वो अटेम्प्ट ना करते हो, तब मैंने किया। लेकिन फर्स्ट फोकस ऑन योर स्ट्रेंथ नॉलेज, तब थोड़ा ये दिमाग लगा सकते हैं कि आपका पेपर थोड़ा अलग दिखेगा। सेवन में मैरिज अफेक्ट द जीन पूल, हाँ हाँ वही सब आएगा, और क्या आएगा, इनब्रीडिंग आएगा, कॉन्जेगुनस मैरिज से आप मेंशन कर सकते हैं, कॉन्जेगुनस मैरिज से आप डिजीजेस मेंशन कर सकते हैं, जीन पूल इम्पैक्ट होगा, फिर इसमें आप ये भी दीजिए, मैरिजेस बहुत पहले भी हुआ ना, होमोसेपियंस और होमोनियंडरथल्स दोनों शादी करके पूरा जीन पूल इम्पैक्ट हो गया, इसके वजह से कोविड में जो आप देखते हैं कि यूरोप में लोग ज़्यादा बीमार पड़े, क्यों, क्योंकि AEC2 ऐसे करके कुछ था उसके वजह से हुआ। तो ये सारा चीज़ उसमें लिख दीजिए, ये करंट अफेयर्स एकदम बहुत अच्छे से यूज़ हो जाएगा, अभी थोड़ा बस ऐसे याद आ गया। तो इस टाइप से मैं इंटरलिंक करता था, मैरिज को आप यहाँ से मत लिख दीजिए, एकदम ऊपर से लेके जाइए। हाँ यस वाई नॉट, एक्सोगैमस बेस्ट एग्जाम्पल, इंडिया में क्या हुआ, जीन पूल कैसे इम्पैक्ट हुआ, बाहर से लोग आए, इट वॉज नॉट इन्वेजन, वो माइग्रेशन इन आउट दोनों हुआ। और यहाँ का जब इंडिया का हम जीन पूल देखते हैं वो बहुत मिक्स है, यहाँ जो स्टेपी और इस साइड वाले लोग थे
उसके जो मेल वाले जीन थे वो यहाँ पे पाया जाता है, फिर अपने इंडस वाले सिविलाइजेशन के जो जीन है वो साउथ में पाया जाता है, साउथ वाले इधर पाए जाते हैं, वो पूरा मिक्स हो गया। दिस इज़ बिकॉज ऑफ मैरिज। इंडिया में हर कलर के लोग पाए जाते हैं, तो इसका भी एक रीज़न है कि वो इंटरमिंगलिंग ऑफ ये हुआ पूरा, जो भी रेस और ये सब है। तो बहुत अच्छे से आप लिंक कर सकते हैं, एक बार ब्रॉडर थिंकिंग रखें, आप रेस्ट्रिक्ट ना रहें। जो भी आप पढ़ते हैं क्वेश्चन ऐसा फॉर्मेट में, वो आपको रेस्ट्रिक्ट करता है थोड़ा, लेकिन वो दिमाग मतलब ओपन रखिए तो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। सर टाइम कंज्यूम हो गया होगा ना एग्जाम में, कितना टाइम लगा? नहीं, वही टाइम फ्रेम में ही लिखा था। अरे लिखते लिखते ना आपको प्रैक्टिस हो जाता है, आप आगे का सोचने लगते हैं फटाफट। हाथ आपका कभी रुकना नहीं चाहिए इन जीएस एंड एंथ्रो, योर हैंड शुड नॉट स्टॉप। इफ़ यू आर नॉट एबल टू रिमेंबर, कभी कभी मैं करता था थोड़ा गैप छोड़ देता था, नीचे लिखता था, फिर याद आया, फिर ऊपर लिखा, ऐसा करता था। लेकिन योर हैंड शुड नॉट स्टॉप, मुझे पूरा एकदम भरोसा है कि अगर हैंड स्टॉप होगा तो मेरा आंसर छूटेगा। तो मैं जो है आंसर छोड़ने के मूड में तो रहूँगा नहीं, मैं पॉइंट भले छोड़ सकता हूँ लेकिन आंसर मतलब पेजेस जो है आई विल फिल ऑल द पेजेस जैसे भी करके कुछ ना कुछ। जहाँ पे नहीं आता है वहाँ पे गेस नहीं करना है, वहाँ पे तब एक पेज लिखे और छोड़ दिए दूसरा पेज, क्योंकि अगर आप गेस करते हैं ऑप्शन में इट कैन बी वेरी डेट्रीमेंटल। वो जो है उतना ही गेस करें जितना पता है कि ये सही है, इसको कोई गलत नहीं नकार सकता। फिर थिंकर्स में आप गेस कर सकते हैं पेपर टू में। पेपर टू में आपको पता है कि प्रोफेसर एलपी विद्यार्थी जो है सारा काम किए हैं, हर जगह इनका नाम आप कहीं पे भी लिख सकते हैं, तो इस टाइप का गेस थोड़ा कर देते थे। ना ना, खाका कमेटी इतना कॉम्प्रिहेंसिव है, जो भी हम लोग पढ़ते हैं वो पेपर टू में वो खाका कमेटी बोल चुके हैं, तो बिना ज़्यादा दिमाग लगाए यू कैन मेंशन यू नो 3 points ऑफ योर ओन, इवन दो इट इज़ सेड बाई खाका। 4th point आँख बंद करके जो भी आप बोल रहे हैं आप लिख दीजिए एज सजेस्टेड बाई खाका कमेटी, वो खाका कमेटी बोले ही होंगे जो भी आप पढ़ते हैं। ये मैं नहीं पढ़ा। ओवर डू कभी नहीं होता है, जनरली मैं एक डाल देता था, एक केस स्टडी डाला, तो 2 type के डालता था केस स्टडी। अगर मुझे बहुत डिटेल, इफ़ आई नो दैट केस स्टडी इन वेरी डिटेल, आई विल ड्रॉ द बॉक्स और यहाँ पे केस स्टडी लिख दिया और अच्छे से डिस्क्राइब कर दिया। या नहीं तो एक और तरीका है यू नो कि क्वेश्चन पूछा हेल्थ पे, है ना, ये जो है सर के बुक से मैं सीखा कि केस स्टडी के थ्रू ही, अगर मैं केस स्टडी के थ्रू ही उसके सारे प्रॉब्लम्स को मैं दिखा दिया 1, 2, 3, 4 करके, है ना। तो और इसके अलावा जब मैं लिखूंगा कि देयर आर मोर प्रॉब्लम्स फॉर ट्राइबल्स, तो ये केस स्टडी के 5 point हो गए या 4 point हो गए, इसके अलावा मैं लिखूंगा या मोर प्रॉब्लम्स और इसमें फिर 1-2 और लिख दूंगा। फिर वे फॉरवर्ड में जब जाऊँगा तो इस केस स्टडी में गवर्नमेंट ने क्या वे फॉरवर्ड दिया था वो मैं लिख दूंगा, फिर कुछ एक्स्ट्रा लिख दूंगा। तो ये मिक्स कर देता था केस स्टडीज़ एंड अपने आंसर को। तो एक ये हो गया और एक जिसमें केस स्टडीज़ में बस एग्जांपल्स देने हैं, 3-4 line है, उसको बस 3-4 line ऐसे लिख देता था, उसमें आप 2 case study लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सो मेरा हमेशा से अप्रोच ऐसा रहता था कि आई वॉन्ट टू बी डिस्क्रिप्टिव बट एट दैट सेम टाइम आई वॉज फोकस्ड ऑन कम्प्लीटिंग माई नंबर ऑफ पॉइंट्स, क्योंकि एक मेंटल बैरियर जो है ना वो कहीं ना कहीं एग्जामिनर को आ ही जाएगा अगर आप नंबर ऑफ पॉइंट्स भी ज़्यादा लिखेंगे तो। हाँ, ऑलवेज ये जीएस में भी फॉलो करिए, कभी स्टार मत लगाइए। अब स्टार लगाए अब एग्जामिनर को एंड में जब मार्क्स देगा वो काउंट थोड़ी ना करेगा आपके लिए। मैं ऐसे 1, 2, 3, 4 लिखा, 5, फिर इधर 5, इधर 5, उसके दिमाग में एकदम लगेगा कि हाँ मैंने ना 15 points लिखे हैं। ठीक है, कुछ ना कुछ पॉइंट्स तो मैं बना लेता था, आप मेरे मॉक पेपर्स देखिए, है ना, वो प्रैक्टिस के साथ ना वो पॉइंट्स अच्छे भी निकल जाते हैं। आप ये आसान लग रहा है कि मैंने ऐसे फालतू के पॉइंट्स बनाए होंगे, लेकिन आप मॉक पेपर्स देखेंगे तो पॉइंट्स यूज टू बी रिलेवेंट। राइट, ये बहुत मैं बहुत ज़्यादा फोकस कर रहा था इंट्रो कंक्लूजन में। आई ऑलवेज यूज टू राइट इन जीएस इन एंथ्रो एवरीवेयर
इंट्रो कंक्लूजन, इसका बहुत सारे रीजंस हैं क्यों कंक्लूजन लिखना. इट विल गिव द एग्जामिनर अ सेंस ऑफ कंप्लीशन, वो बहुत इंपॉर्टेंट है. और कंक्लूजन में पेपर टू में डेफिनेटली आई यूज टू राइट थिंकर्स, और इसमें मैं मेंशन करता था बहुत सारे में बी डी शर्मा सर को मैं बताया हूँ, तो मैंने तो ओ पी चौधरी सर को भी मेंशन कर दिया, वो ब्यूरोक्रैट हैं बट यूज दिस एंथ्रोपोलॉजिकल नॉलेज या जो भी चीज़ के वो एंथ्रोपोलॉजिकल अप्रोच है, सो वो भी मैं मेंशन कर दिया. तो जो आईएएस ऑफिसर हैं उनको भी आप मेंशन कर सकते हैं पेपर टू में. और एक क्वेश्चन था सेटलमेंट, मैं अपने आंसर को यूनिक बनाने का कोशिश करता था, तो काफ़ी सारे मैं किया, लेकिन हुआ क्या कि जस्ट आफ्टर एग्जामिनेशन वॉट हैपेंड आई डिड नॉट गेट टाइम टू एनालाइज माई पेपर. द नेक्स्ट वेरी डे आई वेंट फॉर माई ट्रेनिंग एट द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, क्योंकि इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस मुझे मिली थी और 6 महीने का वहाँ पे सारे अकाउंट सर्विस का साथ में ट्रेनिंग होता है. तो इस बार क्या हुआ कि मैं अपने पेपर को एनालाइज कर नहीं पाया, तो वो चीज़ें मुझे याद नहीं रही कि एग्जैक्टली मैं क्या लिखा था. लेकिन एक एग्जाम्पल बहुत अच्छे से याद रहा कि वो सेटलमेंट पैटर्न पूछा था पेपर टू में. सो वी ऑल नो अबाउट 3 सेटलमेंट पैटर्न. वन इज़ योर स्कैटर्ड, एक में है कि बहुत ये है एक जगह ही घर है कंसोलिडेटेड, एंड अनदर वन इज़ लीनियर, यहाँ पे घर है ये घर है. कोई रोड वगैरह हो गया, कैनाल हो गया, रोड हो गया, तो उसके थ्रू जो है अगल बगल जो है वो घर हो गए. तो इसके बाद मैं लिखा एज अ स्टूडेंट ऑफ एंथ्रोपोलॉजी आई ऑल्सो ऑब्जर्व 2 अदर सेटलमेंट इन माई विलेज. अब इसमें बहुत आपको स्पेस ये होना है, इफ़ यू राइट योर ओन विलेज और स्टेट आपको निगेटिव मार्किंग जो है यूपीएससी दे देगी, बिकॉज यू आर यू नो टेलिंग योर आइडेंटिटी. ये नहीं करना है, आपको एनोनिमस रहना है पेपर में एंड यूपीएससी गिव निगेटिव मार्क्स. सो एनोनिमस होके जो है मैं मैंशन किया 1, 2, 3, 4th कि आई हैव ऑब्जर्व दैट डैम वॉज बिल्ट इन माई विलेज. और डैम के बिल्ड होने से क्या हुआ कि 50% ऑफ द विलेज वहाँ पे खेती होती है और वहाँ पे बाढ़ का पानी आता है और इधर सेटलमेंट है. तो फोटो बना दिया और ऐसे ऐसे घर दिखा दिया और ये डैम दिखा दिया. तो ये एक नया टाइप का ये हो गया. फिर इसके साथ साथ एक 5वां सेटलमेंट पैटर्न दिखाया कि बिकॉज ऑफ द डिफरेंट ग्रुप्स जो हमारे गाँव में देखा कि हॉर्टिकल्चरलिस्ट बहुत ज़्यादा हैं. और हॉर्टिकल्चरलिस्ट क्या करते हैं कि जो हॉर्टिकल्चर के जो फील्ड होते हैं वो घर से बहुत दूर नहीं हो सकते हैं, क्योंकि उनका जो ये फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे. तो सेटलमेंट पैटर्न कुछ ऐसा रहा कि कुछ घर रहेगा, फिर उनका फील्ड रहेगा, फिर घर रहेगा, फिर उनका फील्ड रहेगा, घर रहेगा, फिर फील्ड रहेगा, इस टाइप से जो है वो पैटर्न. तो ये दो मैं एक्स्ट्रा ऐड किया. यू नो यू शुड बी फ्लूइड इन योर अप्रोच, थोड़ा फ्लूइड रखे जो भी आप ऑब्जर्व करते हैं दैट यू कैन ईजली यूज़ इन एंथ्रोपोलॉजी, जो भी करंट अफेयर्स के हैं दैट यू कैन यूज़. तो इस टाइप से मैं यूज़ करता था, मैं काफ़ी मतलब फ्रीली इस बार यूज़ किया. इट विल गिव यू मोर मार्क्स, इट विल मेक योर पेपर यूनिक. रिमेंबर दिस फॉर यू नो बोथ जीएस एंड ये यूनिकनेस जो है वो आपको जो है बहुत ये करेगा, एक्स्ट्रा मार्क्स देगा. इनोवेशन जो है एक्स्ट्रा मार्क्स देगा. इसको मैं ऐसे करके ना अपने टेबल के आगे एक इस पर ऐसे चिपका के रखा था कि आई एंड व्हेनेवर आई यूज टू अटेम्प्ट मॉक पेपर्स तो सामने ये चिपका के रखता था कि मुझे थोड़ा अलग लिखना है, थोड़ा यूनिक लिखना है, नए एग्जांपल्स लिखने हैं एंड इट विल बी रिवार्डिंग डेफिनेटली. जैसे नर्मदा मैन है, अगर आप प्रीवियस ईयर को एनालाइज करेंगे आई वॉज ऑलमोस्ट श्योर कि नर्मदा मैन पूछेगा ही पूछेगा, वो अल्टरनेट पूछता है, एक बार नर्मदा मैन एक बार रामापिता का ऐसे करके पूछता है. तो नर्मदा मैन बहुत श्योर था, तो इसलिए मैं उसको एकदम है ना एग्जामिनेशन से घुसने से पहले ही मैं तैयार किया था और जाते ही सबसे पहले नर्मदा मैन को मैं लिखा था इन 7 मिनट्स. मैं क्वेश्चन में 4 लिखा था जस्ट क्योंकि विच ऑल क्वेश्चंस आई अटेम्प्टेड पेपर 2 में, क्वेश्चन 4 में डेफिनेटली लिखा था. क्वेश्चन 7 लिखा था, क्वेश्चन 8 लिखा था.
नहीं होता क्या है कि यूपीएससी आस्क टू काइंड ऑफ क्वेश्चंस इन आर्कियोलॉजी. इधर इट कैन बी डायरेक्ट लाइक डिस्कस द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ न्योलिथिक कल्चर इन इंडिया, और इधर इट कैन बी वेरी टफ. अगर बहुत टफ है तो आई थिंक इट इज़ नॉट एडवाइजेबल, बट इफ़ यू अटेम्प्ट आर्कियोलॉजी यू विल गेट गुड मार्क्स. बट मेरा वो स्ट्रेंथ था नहीं, मेरा ट्रैवल्स जो है वो स्ट्रेंथ था, तो इसलिए मैं ट्रैवल्स वाले ज़्यादा अटेम्प्ट करता था. जैसे क्वेश्चन है 7 में देखेंगे, उसमें है एक्सप्लेन द इम्पैक्ट ऑफ डेवलपमेंट इंड्यूस्ड डिस्प्लेसमेंट अमंग ट्राइबल पीपल इन इंडिया विद सुटेबल एग्जांपल्स. इसमें मैं 4-5 एग्जांपल्स लिखे थे, अच्छे से डिस्क्राइब करके लिखा था. फिर डिस्कस द कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ न्योलिथिक कल्चर इन इंडिया, ये आपका आर्कियोलॉजी हो गया. फिर क्रिटिकली इवेलुएट द स्टेट ऑफ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स फॉर द शेड्यूल कास्ट. क्रिटिकली है तो दोनों दिखाएंगे, और इसमें आप जो है कॉन्स्टिट्यूशनल जो भी सेफगार्ड्स हैं वो अच्छे से दिखा दीजिए. ये आपको बहुत हाईली स्कोरिंग होगा क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स है ये पूरा क्वेश्चन ही. आई थिंक इट वुड बी हाईली स्कोरिंग क्योंकि 30 मार्क्स जो है वो आपका थोड़ा साइंटिफिक है, न्योलिथिक कल्चर और कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड्स. फिर 8 में है सेटलमेंट पैटर्न, फिर प्रॉब्लम्स ऑफ लैंड एलिनेशन, और इसमें है डिस्कस द रीजनलिज्म एंड डिमांड फॉर ऑटोनॉमी इन इंडिया फ्रॉम एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव विद रिस्पेक्ट टू कश्मीर, नागालैंड, बोडोलैंड, गुरखालैंड एजिटेशन. तो इसमें मैं क्या कहता कि हर एक सब टॉपिक बनाया था, कश्मीर, बोडोलैंड जो भी है, नागालैंड, गुरखालैंड, 4 अलग अलग. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू एड्रेस एवरी पार्ट ऑफ द क्वेश्चन अच्छे से. सब हेडिंग बनाता था तो मैं डबल लाइन लिखता था और ऐसे बना लेता. अगर बॉक्स भी नहीं बनाया तो ये देखिए ऐसे पेज होता है ना आपका, डबल लाइन फिर ऐसे, ये मेरा सब हेडिंग करने का तरीका रहता था. फोर में था एक्सप्लेन द रीजंस ऑफ कास्ट वायलेंस इन इंडिया विद सुटेबल एग्जांपल्स, इंपैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन ऑन इंडियन विलेज. इसको मैं बहुत अच्छे से लिखा था, 4B, ग्लोबलाइजेशन का इंपैक्ट ऑन इंडियन विलेजेस. फिर डिस्क्राइब द प्रोविजंस अंडर 6th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो 4B, 4C अच्छा है, 4A में थोड़ा जो है मैनेज करना पड़ा था. अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे तो डिस्कस द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कास्ट सिस्टम इन इंडिया, ये आसान हो जाता है. देन बी देखेंगे डिस्कस द इंपॉर्टेंस ऑफ इथनो आर्कियोलॉजी इन रिकंस्ट्रक्टिंग द पास्ट साइटिंग द इंडियन एग्जांपल्स, एक्सप्लेन द इंपैक्ट ऑफ हिंदुइज्म ऑन ट्राइबल पीपल ऑफ इंडिया. ये भी अच्छा क्वेश्चन है, मतलब ये तो फिर भी आसान है. आई थिंक पेपर 2 जो था वो फेयरली जो है पेपर 1 से थोड़ा ईजी था, मतलब इसमें आप पिक एंड चूज कर सकते हैं. नहीं इसमें मैं थोड़ा एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव लिखा था. ऑलवेज रिमेंबर यू आर गिविंग एंथ्रोपोलॉजी पेपर, बट डू नॉट रेस्ट्रिक्ट यूर सेल्फ, यू कैन यूज योर जीएस नॉलेज. तो खप पंचायत में ऐसे सोच रहा था कि क्या मैं कुछ नया लिखा था इसमें. खप में क्या लिखा था कि खप के वजह से क्या होता है कि देर इज़ अ क्लैश बिटवीन ट्रेडिशनल एंड यू नो डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस. सो यू हैव दैट टॉपिक जिसमें ट्रेडिशनल और डेमोक्रेटिक, इसमें थिंकर्स ने कुछ कुछ चीज़ बोला भी है और वे फॉरवर्ड भी दिया है, तो वो सारा चीज़ इसको लिंक कर दिया क्योंकि ये ट्रेडिशनल का ये हो गया, ट्रेडिशनल पावर सेंटर हो गया. ऑलवेज हैव इन माइंड द सिलेबस एंड लिंक द टॉपिक्स एंड ट्राई टू राइट द थिंकर्स. बुक्स वगैरह लीजिए, थोड़ा वैल्यूएशन करिए. टाइम मैनेजमेंट इज अटमोस्ट इंपॉर्टेंट एंड सेलेक्शन ऑफ टॉपिक इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. इट शुड बी बेस्ड ऑन योर स्ट्रेंथ एंड वंस यू हैव कन्फ्यूजन कि दोनों में इक्वल नॉलेज है, देन यू कैन अटेम्प्ट दोज टॉपिक्स विच यू थिंक दैट पीपल वॉन्ट अटेम्प्ट. एनी मोर क्वेश्चन? ओके ओके, आई विल कवर द क्वेश्चन नाउ. अ फ्यू पीपल दे आस्क क्वेश्चंस. वेट, सम पीपल आज की एम्बर एंड एम्बर पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए. आई डिड नॉट रीड, बट आई थिंक अगर जिस तरीके से पैटर्न है यू कैन रीड इट सेलेक्टिवली. इट इज़ अ रेफरेंस बुक, ऑलवेज रिमेंबर. और आई थिंक नतूफियन, समबडी पॉइंटेड मी आउट दैट नतूफियन वॉज आस्क्ड फ्रॉम एम्बर एंड एम्बर, बट इवन लाइक आई वॉज एबल टू अटेम्प्ट इट, बट इफ यू फील देन यू कैन रीड, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स जो हैं वो नतूफियन ये एम्बर एंड एम्बर थोड़ा रेफर करते हैं. नोट मेकिंग पे तो मैं बता ही दिया कि आई डिड नॉट हैड नोट्स, और उसको मैं मिक्स करके जो है नोट्स बनाए.
हाउ टू गेट एक्स्ट्रा मार्क्स गुड मार्क्स आई एक्सप्लेन यू माई अप्रोच जो भी है एग्जामिनेशन के बाद आई वॉज एक्सपेक्टिंग कि इस बार आई विल टच 300 आई वॉज श्योर कि आई वुड बी इन वन ऑफ द हाइएस्ट क्यों क्योंकि मेरा टाइम मैनेजमेंट अच्छा हुआ था एंड आई वॉज एबल टू डू मतलब राइट द आंसर्स वेल तो ये जनरली मेरे साथ रहता है कि इफ़ आई एम एबल टू टाइम मैनेज टाइम वेल एंड जनरली आई गेट डिसेंट मार्क्स यू नो इन ऑप्शनल यू कैन बी प्रिटी श्योर कि कहाँ पे अप्लाई करोगे अगर आप अच्छे से तैयारी किया है अगर आप अच्छे से दिए हो तो इवन इफ इट इफ द क्वेश्चन आर ईजी यू कैन बी श्योर कि अदर पीपल वॉन्ट बी एबल टू राइट दैट मच इन 50 यू नो इन 3 आवर्स सो यू शुड नॉट बी कम्पीटिंग विथ एनी वन एल्स यू शुड बी कम्पीटिंग विथ योर सेल्फ और खुद के मार्क्स वगैरह को एनालाइज करिए खुद की स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को देखिए एंड आपको टॉपर्स के मार्क्स पता होता है तो आप वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करें I have discussed about answer structuring na ki I used to you know break the questions also jo questions pucha hai usko break karke aur fir jo hai point wise paragraph wise dono ko mix karke main likhta tha aur diagram main aise banata tha agar ye page hai to main is side mein diagram banata tha yahan pe figure likhta tha kya hai aisa narmada main ka hai to yahan pe diagram banaunga narmada main mein do diagram bana sakte ho ki ek to kahan pe wo find out hua वो पूरा आप इंडिया का नक्शा बना दीजिए यहाँ पे छोटा सा ना ये बना दीजिए और यहाँ पे आप नर्मदा रिवर दिखा दीजिए और यहाँ पे आप वो दिखा दीजिए और दूसरा जो है उसका स्कल वाला जो है वो आप बना सकते हैं नहीं नहीं पेन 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 आई कैन नॉट अफोर्ड टू यू नो चेंज द पेन और लिफ्ट करने का टाइम नहीं होता है हेलो ठीक है ट्रामैक्स से लिखता था मैं ट्रामैक्स का बस रिफिल से लिखता था ट्रामैक्स का रिफिल से लिखता था और मैं ब्लू पेन यूज़ करता था और रिफिल में भी मुझे अनकंफर्टेबल फील हो रहा था तो मैंने क्या किया कि जो न्यूज़पेपर बांटने वाले आते हैं उसमें एक रबर बैंड होता है ब्लैक कलर का उसको कट किया रिफिल ऐसे रहता है ना इसमें ऐसे गोल गोल घुमा के उसको फेविक्विक से चिपका दिया ऐसे मैं 20-25 पेंस में कर लिया था पहले से ही और सारे रिफिल को मैं जो है थोड़ा थोड़ा लिख के देख लिया था हर एक रिफिल का ना थोड़ा फ्लो अलग अलग होता है तो 20 पेन को मैं चिपकाया 20 पेन को लिखा उसमें से 5 पेन को सिलेक्ट कर लिया अब पेन क्या क्या लिख रहा था ये पेपर वन के लिए है ये पेपर टू के लिए है सारा क्योंकि पेपर वन में क्या था कि मैं एकदम कस के लिखूँगा एंड में इसका निब खराब हो जाएगा तो पेपर टू के लिए अलग पेपर वन के लिए 2 पेन मैं रेडी रखा था पेपर वन के लिए ऐसे और थोड़ा मार्क कर लेता था व्हाइटनर से कि ये वन है और ये वन ए है तो ऐसे ऐसे करके सारा चीज़ मैं किस कोई भी चीज़ प्लानिंग का छोड़ता नहीं था सारा चीज़ मैं प्लान कर लेता था जैसे अगर कॉफ़ी टी पीना है तो उसको मैं थर्मो फ्लास्क में लेके जाता था कि वहाँ पर मैं चाय या कॉफ़ी में पीता था कॉफ़ी में पीऊँगा और बेडशीट भी लेके जाता था कि मैं तेरे को आराम करना रहेगा मैं बिछा करके 10 मिनट आराम कर लूँगा ट्रामैक्स ये रूरल बॉल जैसा होता है इट इज़ मिक्स ऑफ जेल इट इज़ नॉट एग्जैक्टली इज जेल देखो यहाँ पे है इसके पास मैं ये भी लिखा हुआ था मैं दिखाऊंगा ऑन द डे ऑफ एग्जाम होल्ड पेन लाइटली बहुत बार पेन आप टाइट करेंगे तो आपका स्पीड कम होगा ये मैं ऐसा लिख करके इसको हाईलाइट करके ऐसे रखा हुआ था बेसिक चीज़ इट यूज टू गिव मी लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस और थोड़ा जो भी ब्लंडर्स वाले चीज़ होते हैं ना वो सब कम हो जाते हैं इन UPSC एग्जाम देर इज ऑलरेडी अ लॉट ऑफ अनसर्टेनिटी आपको कोशिश करना चाहिए कि जो भी अनसर्टेनिटी है उसको हटा दें ऐसे मेरे पास एक शीट होता था यहाँ पर लिखता था ऑन द डे ऑफ एग्जाम उसमें बहुत बेसिक चीज़ कि डीप ब्रीदिंग करना है ये भी मैंने लिख दिया होल्ड पेन लाइटली कलेक्ट ये चीज़ को लेके जाना है सारा चीज़ ऐसे ऐसे करके पूरा लिख लीजिए फिर रिमाइंडर चाहे रिमाइंड करना है अपने आप को इंटर करने से पहले टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है ये टाइम मैनेजमेंट इज़ योर की पहला पॉइंट जैसे लिख दिए सारा चीज़ अपने आप को रिमाइंड क्योंकि इट इज़ और ये बहुत हेल्प करता है और जैसे एग्जामिनेशन इसके बाद मेरे पास ना 10-20 पेजेस के शॉर्ट नोट्स होते थे उसको मैं बार बार देखता था एग्जामिनेशन हॉल के इंटर करने से पहले फिर ये बुलेट पॉइंट जैसे हो गए आया क्वेश्चन उसमें एकदम उसको यूज़ कर देना है
क्योंकि आप जनरली देखेंगे जब टाइम कम होगा यू टेन टू फॉरगेट, इवन इफ यू नो द आंसर यू नो द थिंकर्स, आप पूरा पेज भर देंगे और फिर आप कहीं सोचेंगे कि ये तो हम थिंकर लिखे ही नहीं। सो मेरा अप्रोच ये रहता था कि मैं क्वेश्चन देखा तो सबसे पहले मैं सोचता था वैल्यू एडिशन का इन जीएस एंड इन एंथ्रोबोथ कि व्हाट इज द एक्स्ट्रा दैट आई कैन राइट, देन आई स्टार्ट, देन आई यूज्ड टू स्टार्ट माई आंसर। ठीक है, एनी मोर क्वेश्चन? आई एम वेरी बिजी, आई हैव सम अदर सेशन टू अटेंड। जल्दी से आप कोई ये पूछ लें। बहुत है, सारा चीज मेंशन कर दिया, सारा चीज मेंशन कर दिया। छोटा छोटा मैं सारा चीज मेंशन कर दिया, इट इज इम्पोर्टेंट टू शो एवरीथिंग इन छोटे में। नहीं नहीं क्रिटिसिज्म ज़्यादा नहीं, नहीं लिखा, कॉमन क्रिटिसिज्म किसी का एक दो पॉइंट बस काफ़ी है। राइट, मैं पहले ही डिसाइड कर लिया था कि मैं ट्रैवल से क्वेश्चन को ज़्यादा अटेम्प्ट करूँगा, मैं फिजिकल वाले को ज़्यादा अटेम्प्ट करूँ, ये पहले ही डिसाइड कर लिया था। वो धीरे धीरे करके आ गया था, वो आफ्टर 2019 अटेम्प्ट मैं ऑलमोस्ट श्योर था कि आई एम वेरी गुड इन ट्रैवल वाला, लेकिन इधर मेरा वीक है। एंड आई हैव सीन पीपल स्कोरिंग वेल इवन इफ दे आर अटेम्प्टिंग इंडियन पेपर टू में दो है इंडियन एंथ्रोपोलॉजी एंड ट्रैवल्स वाला, सो आई हैव सीन पीपल स्कोरिंग वेल बाई चूजिंग एनी वन ऑफ देम। ये अपने आप आ जाता है, पढ़ते पढ़ते आप लिंक करेंगे। हाँ लेकिन आप मानिए आप 19 क्वेश्चंस हैं उसमें से अगर आप 10 आंसर को भी यूनिक लिखेंगे दैट विल सफाइस, आपके पेपर को वो अलग कर देगा। गलत नहीं लिखना है आपको, गलत ये आपको गलत लगा जो भी मैं बोला, अब पता नहीं मैं एग्जैक्टली आई डोंट नो वेदर आई हैव रिटन इट इन द पेपर और नॉट, आई जस्ट दिमाग में आया कि ऐसा ऐसा लिख सकते हैं, आई माइट हैव रिटन इट। यार वो मैरिज और जीन पूल है, तो नियंत्रण में तो मैरिज आ गया था, मैरिज वाला इंस्टीट्यूशन वी रीड। हाँ आ गया था ना नियंत्रण में, हाँ आ गया था वो मैरिज इंस्टीट्यूशन। हाँ अब मानिए थोड़ा अगर आप गलत भी हो तो उतना उतना फ़र्क नहीं पड़ता, यू नो यू आर एड्रेसिंग द थीम ऑफ द क्वेश्चन, थीम वहाँ जीन पूल मिक्सिंग और ये सब है, that is more important. Sir, sorry. एक दोस्त के साथ बैठ करके पढ़ाई करते थे और फिर स्क्रिबल करते थे और नोट्स जो है वो इस बार सिलेबस वाइज कर लिया था और सारा का सारा जो ये है क्या कहते हैं टॉपिक्स है वो कवर कर लिए थे, बैग में रख दीजिएगा, ब्लू कलर का बैग है। सी आई थॉट कि आई विल गेट अराउंड 300 मार्क्स, आई थॉट कि आई विल बी इन द टॉप 5 टॉप 10 क्योंकि पेपर अच्छा गया था, अब वो यूपीएससी दे दिया 320 तो आई कैन नॉट हेल्प, तो मेरा पेपर लेकिन अच्छा गया था। सी आई यूज टू से कि मेरा जीएस जो है टाइम मैनेजमेंट अच्छा नहीं हुआ बट आई एम एक्सपेक्टिंग कि मार्क्स उतना कम नहीं होना चाहिए बिकॉज माई क्वालिटी ऑफ आंसर्स हैज इम्प्रूव, और इसका था कि मेरा अच्छा गया है तो आई वॉज मतलब था कि 20 मार्क्स तो मिनिमम जंप हो रहे 20-30 मार्क्स, लेकिन कितना जंप होगा आई वॉज नॉट श्योर। सो उस वजह से मेरा क्या था कि जो मेरा मार्क्स था लास्ट ईयर से, अगर आई कुड हैव गेटन 35 मार्क्स 33 मार्क्स मोर आई कुड बी आईएएस लास्ट ईयर, सो इंटरव्यू में मेरा 146 था, तो फोकस ये था कि मैं अगर कॉन्फिडेंटली अगर ये करूँ तो 170s में तो आ जाएंगे और 20 मार्क्स 30 मार्क्स अगर मेरा मेंस में इंप्रूव हो जाता है तो टॉप 50 में आ जाएंगे, तो ये टारगेट था। तो इसी को करते हुए जो है जब जीएस अच्छा नहीं गया तो फोकस था कि 20-30 मार्क्स तो ऑप्शन में बढ़ाने पड़ेंगे, तो टाइम मैनेजमेंट पर बहुत ज़्यादा फोकस किया और फिर यहाँ पर जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल पर ज़्यादा फोकस किया था और कुछ नया नहीं किया था इंटरव्यू में क्योंकि मुझे पता था कि मुझे बस जो है एक बेसिक मार्क्स चाहिए, अगर फिर से कम आ जाएंगे तो एक क्या होता है कि जब वंस यू गेट लेस मार्क्स ना इंटरव्यू में तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ख़राब हो जाता है, जो पहले से जो कॉन्फिडेंस था उसको भी वो ख़राब कर देता है और वो एक साल का पूरा बैगेज था।
In selected students में if one is getting 175, 176, I think that is decent. वो थोड़ा expectation भी high होता है. तो आप खुद का एनालाइज करिए, आपको स्ट्रेंथ वीकनेस देखे कहाँ पे मार्क्स बढ़ा सकते हैं नहीं बढ़ा सकते हैं. इफ़ आर नॉट एबल टू क्लियर मेंस, अगर आप एक बार मेंस लिखते हैं आपका एक बार प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाता है. यू शुड नॉट ब्लेम अदर्स, है ना. आपका सबका अपना एक स्ट्रेंथ वीकनेस होता है, सबका एक ना एक बैकग्राउंड होता है. यू कैन हैव सम अदर प्रॉब्लम्स बट ट्राई टू कीप अदर प्रॉब्लम्स असाइड, है ना. आप प्रिपरेशन से फोकस करें, दोस्त वगैरह जो लिमिटेड बनाएँ और पीयर ग्रुप, इट एक्चुअली हेल्प मी अलॉट. एंड मेरे साथ वाले भी सेलेक्ट हो गए. सो पीयर ग्रुप वगैरह अच्छा रखें, क्योंकि कोविड के टाइम पे भी ऐसा था, उससे पहले भी. प्रिपरेशन ऐसा है कि आपके क्लोज फ्रेंड्स होने चाहिए, फिर आप अपने पीयर ग्रुप में, फिर आप जो है उसमें आप कंपटीशन ना करें. ट्राई टू हेल्प ईच अदर. और मैं तो आगे से हेल्प करता था तो दूसरे लोग भी हेल्प करते थे, ऐसे मेरे क्लोज ग्रुप थे. सो इस तरीके से आप करें, और जो भी डेविएशन होता है ट्राई टू एनालाइज योर सेल्फ एंड ट्राई टू बी अवे फ्रॉम डेविएशन. जब भी आपको मतलब 6 महीने बाद भी आपको पता चल रहा है कि ये चीज़ मेरा इम्पैक्ट कर गया, रादर देन उस पर रोने के बजाय यू शुड स्टार्ट अफ्रेश. जैसे मैं 2019 में ना मार्च में मैं और अपना फ्रेंड बैठे, बोले कि अब तो इस बार लग रहा है होगा नहीं. फिर अब हम लोग बैठ के एनालाइज किए, ये जो मैं बताया इतने लोग क्लियर करेंगे, ये करेंगे, मतलब कि यार अगर अच्छे से कर लेते हैं तो 5 महीने बाद हम लोग जो है IAS बन जाएंगे. 5-6 महीने अच्छे से दिया और फिर 2019 का मेंस दिया, फिर ब्रेन जो को अपने आप ये चेंज किया कि नहीं चलो अब हमको थोड़ा और मेंस में मेहनत करना है. तो वैसे वैसे करके आप जो है अच्छे से तैयारी कर सकते हैं. प्लीज़ फोकस ऑन सिंगल एग्ज़ाम, 2-3 अटेम्प्ट अच्छे से दें. और मतलब मैं जनरली उतना इधर उधर नहीं करता था, हॉबीज़ वगैरह मेरे उतने थे नहीं यहाँ पर. तो मैं इवनिंग में 1 घंटे का जो वॉक है ये पूरा सर्कल मैं लगा लेता था अपने फ्रेंड के साथ, यानी तो सिंधी पार्क चला जाता था और डिस्कस कर लेते थे. और डिस्कशन में ना जब 1 आवर का जो वॉक होता था उसमें आधे घंटे का फालतू बात करते थे, और आधे घंटे का जो 5 पॉइंट मेरा फ्रेंड मुझे बताता था कि ये कमेटी सर याद कर लीजिए, ये रिकमेंडेशन नीति आपका याद कर लीजिए, ये ARC2 का रिकमेंडेशन याद कर लीजिए. तो इवन तो आई डिड नॉट रीड एनी ARC2 नीति आयोग, बट वो मेरा फ्रेंड बार बार मुझे बोल बोल के वो ये याद करा देता था, और मैं भी कुछ पॉइंट जो है उनके साथ डिस्कस करते. तो ऐसे ऐसे करके जो है आप भी जो पीयर ग्रुप है उसका अच्छे से यूज़ कर सकते हैं. आई विल टेक 1 लास्ट क्वेश्चन. डेली कहीं से भी उठा सकते हैं. 2019 में मैं IAS बाबा के कुछ क्वेश्चंस उठाए थे और 35 डेज तक ही फॉलो किया था आफ्टर प्रीलिम्स. बिफोर प्रीलिम्स इनसाइट से उठाया था, 15 दिन ही फॉलो किया था. और 2020 में मैं विजन IAS के जो सेक्शनल टेस्ट है वहाँ से मैं 5-6 क्वेश्चंस लेता था, मॉर्निंग में ही लिख लेता था. वी यूज टू राइट 6 क्वेश्चंस मी एंड माई फ्रेंड ही इज़ IRS, और फिर साथ में 14 क्वेश्चंस जो है वो ऐसे डिस्कस कर लेते थे. थैंक यू.